أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله عليه وآله وبارك وسلم. السلام عليكم جناب، مجھے بتائیے گا آواز سکرین اور کیمرہ کلیئر ہے؟ اگر آپ موبائل سے لاگ ان ہیں تو آپ کے نیچے کوشچن مارک کی آپشن آ رہی ہوگی، ٹاپ ڈاؤن یا باٹم اپ، تو وہاں پہ آپ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ پی سی سے لاگ ان ہیں تو رائٹ سائڈ کے اوپر آپ کے پاس آپشن آ رہی ہوگی کوشچنس کی، آپ وہاں پہ جا کے مجھے بتا سکتے ہیں کیا آپ کو آواز سکرین اور کیمرہ کلیئر ہے. ڈن، سیشن کو سٹارٹ کرتے ہیں فارملی، اینڈ وی آر ہیئر فار کیف ریزلٹ کاؤنسلنگ سیشن. اس سیشن کے اندر بیسیکلی ہم لوگ ایک اوپن گائیڈنس کریں گے، آپ کی اوپن مورل سپورٹ ہوگی، آپ کو موٹیویشن ملے گی، یو ول فائنڈ آؤٹ وٹ آر دا ریزنز آف فیلئر، ہمیں کس طریقے سے آگے اپنے سبجیکٹس کو لے کے چلنا چاہیے، وٹ شوڈ بی آور اسٹریٹجی، پیپر فیل کیوں ہوتے ہیں، کس طریقے سے ہم اس کو اوور کم کر سکتے ہیں، نیکسٹ لیول کے لیے کیا ہمیں پیپرز آپٹ کرنے چاہیے، وٹ شوڈ بی دا اسٹریٹجی ٹو پاس دا پیپرز، تو یہ ساری باتیں ہم لوگ کریں گے. اینڈ دین وی ول آلسو ڈسکس اباؤٹ فار نیکسٹ سیشن یا آن ورڈز پوسٹ بیچ کے اندر وٹ شوڈ بی یور آئیڈیل پلان، کتنے مارکس ہیں تو کیا کرنا چاہیے، فزیکل کلاسز اچھی ہیں، لائف اچھا ہے، ریکارڈیڈ اچھا ہے، ٹیسٹ سیشن اچھا ہے، ساری باتیں ہم لوگ اس سیشن میں کریں گے تاکہ آپ لوگ مینٹلی پریپیئر ہو جائیں. نو ڈاؤٹ دیر از اے مینٹل ٹراما، ریزلٹ ہمیشہ سے ہی ایک مینٹل ٹراما لے کر آتا ہے، ایک عجیب سی کیفیت لے کر آتا ہے، بچہ کافی زیادہ پریشان ہوتا ہے اپنے ریزلٹ کو دیکھ کے، ہی فیلز کائنڈ آف وریڈ کہ یار اب کیا ہوگا، کیا ایف پاس نہیں ہوگا، میرا ایف ٹی ایس پرانا ہوتا جا رہا ہے، فرم رکھے گی نہیں رکھے گی، وٹ شوڈ بی دا ریزن، ساری باتیں ہم لوگ کریں گے آہستہ آہستہ تاکہ جو بھی آپ کے مائنڈ میں ڈفرنٹ طرح کے کوشچنز آ رہے ہیں ہم اس کو ٹائملی ایڈریس کر سکیں. اچھا میرے ساتھ ایک اسکرین پڑی ہوئی ہے تو میں آپ کے سوال یہاں سے دیکھ رہا ہوں گا، تو جب میں ایسے کروں تو آپ نے سمجھ جانا کہ میں سوال پڑھ رہا ہوں آپ کے. تو لیٹس اسٹارٹ ود دا ایجنڈا. آج کا ہمارا جو ٹارگیٹ ہے دیٹ از پوسٹ ریزلٹ کاؤنسلنگ سیشن کے اندر ہم لوگ تین باتیں کریں گے، وٹ آر دا ریزنز فار فیلئر، اسٹوڈنٹس کا کیا ریئیکشن ہوتا ہے آفٹر فیلئر، کیسے ہم اس فیلئر کو نیکسٹ ٹائم کے لیے اوائڈ کر سکتے ہیں، ہمیں اپنی 2024 کی جو اٹیمپٹ ہے سپرنگ کی جو باہر رہی ہے وہ کس طریقے سے آپٹ کرنی چاہیے، افیکٹو پلاننگ کیسے کی جائے، پیپر کمبینیشن کیا کیا ہونا چاہیے، کون سی فیسلٹیز ہمیں لینی چاہیے ڈفرنٹ انسٹیٹیوٹس میں جا کے، ان سے کیا چیزیں ڈیمانڈ کرنی چاہیے تاکہ آپ کے ساتھ دھوکہ نہ ہو، ایچ او سی اپ کرنا چاہیے، بعد میں کریں، ریزلٹ کے بعد کریں، وہ ساری باتیں کریں گے. اور اینڈ کے اوپر وی ول بی ہیونگ انڈیویجول کوسچن آنسر سیشن. تو میں کوشش کروں گا کہ میں اپنی باتوں کو تھوڑا سا فاسٹ پیس پہ لے کے چلوں تاکہ ہمارے پاس ایک سفیشینٹ مارجن مل جائے جس میں میں آپ سب کے سوالوں کو آنسر کر سکوں. اچھا میجورٹی کوشچنز مجھے پتا ہے کہ بچوں کے کیا کیا ہوں گے، ان کے غم غصے کیا ہوں گے، کیونکہ میں یہ سیشن پچھلے کوئی 5 سال سے کراتا آ رہا ہوں، اینڈ آئی نو فار اے فیکٹ کہ بچہ اس پوائنٹ آف ٹائم پہ کتنا پریشان اور کتنا آزار ہوا ہوتا ہے. تو جو بھی سوال آپ کا ہے آپ نے کائنڈلی ہولڈ کر لینا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ سوال آپ کا آٹومیٹکلی آنسر ہو جائے ڈیورنگ دا سیشن، بٹ اگر وہ آنسر نہیں ہوا تو آپ اس کو لکھ لیں، اور جب ہم لوگ فارمل کوسچن آنسر سیشن کی طرف آئیں گے تو پھر آپ مجھ سے وہ پوچھے گا اور میں آپ کو آنسر کرنا ہوگا. اس میں ایک سوال فوراً سے آ گیا ہے کہ سر وٹ از ایچ او سی، تو ابھی کرتے ہیں بات، ساری باتیں کریں گے. آپ نے پہلے تو سننا ہے، آپ نے اپنی لسننگ اسکلس کو بہتر بنانا ہے، آپ نے مجھے نیکسٹ 40 منٹس کے لیے سننا ہے، اور اس کے بعد جتنے سوال ہیں وہ میں ون بائی ون آپ کو آنسر کر رہا ہوں. تو نارملی اس سیشن کا جو اینڈنگ ٹائم ہے دیٹ از 6:40, that is 6:40, اور اس کے بعد ہم جو ہے وہ اس کو آگے پرسیو کریں گے. اگر آپ کے سوال ہو تو ہم اس کو آگے کی طرف لے کے جائیں گے. اچھا کچھ بچوں کو اسکرین نظر نہیں آ رہی، مجھے میسج آیا کہ سر آپ کی تصویر نظر نہیں آ رہی ہے، نہ ویڈیو اور نہ ہی اسکرین. ایک سیکنڈ میں دوبارہ سے اس کو کرتا ہوں. مجھے بتائیے گا کیا اب آپ کو اسکرین بھی اور شکل بھی نظر آ گئی؟ جی ہمارے پاس ایک اسٹوڈنٹ ہے مومنہ اسامہ نام سے، ان کو یہ ایشو فیس ہو رہا تھا. جی مومنہ آپ کو
क्लियर हो गया? अगर आप आवाज सुन रही हैं तो बाकी को भी क्लियर कि आपको अब स्क्रीन भी और स्क्रीन और तस्वीर दोनों क्लियर है? जी बोलो सामान, स्क्रीन और आवाज भी क्लियर है, ताकि मैं नहीं चाहता कि कोई भी बच्चा उससे हट जाए। पिक्चर अभी भी कुछ बच्चों को नजर नहीं आ रही है। एक सेकंड दोबारा से कर लेते हैं। आप देखिएगा कि अब आपको पिक्चर क्लियर है, अब आप सबको पिक्चर क्लियर है। अगर अच्छा, अगर नेट से पोस्ट नहीं आ रही है तो आप अपने आप को दोबारा से ज्वाइन करें। जी, बिल्कुल होती है, टीचर की स्क्रीन नजर आ रही होती है। आप जब री लॉग इन करेंगे तो आपने अपने आपको कैमरे के ऑप्शन देकर आनी है, तो फिर हो जाएगा। जी मुझे बताइएगा मुबिना और इकराम भाई, उमैर, हुजैफा, ऑल डन, ऑल क्लियर? पक्की बात है, सब कुछ, सब चीजें क्लियर है? ठीक है जी। जी वेटिंग फॉर अ फाइनल फीडबैक। सर शुरू करते हैं। सर सबसे पहली बात, बच्चे फेल क्यों होते हैं? बच्चे क्यों फेल होते हैं ये हम सबको पता है, ये कोई नई बात नहीं है। डीप डाउन इनसाइड यू ऑल नो कि व्हाट वर द रीजंस फॉर फेलियर। आप लोग क्यों फेल हुए हैं ये आपको अपने आप भी पता है, और हर बच्चा ये जानता है कि व्हाट आर हिज और हर मेन कॉजेस। हम जो बात करेंगे दैट वुड बी अ मोर ऑफ अ जेनरिक टाइप, मगर हर बच्चे को अपना इंटरनल पता है कि डीप डाउन हिज हार्ट नोज कि वो क्यों फेल हो रहा होता है। तो नॉर्मली हमारे पास जो रीजंस आती है दैट इज कि बच्चे पढ़ते ही नहीं। सबसे बड़ी रीजन ये है कि आप लोग पढ़ते नहीं। जब आपको कोई काम दिया जाए, जब आपको होमवर्क दिया जाए, जब आपसे कहा जाए कि भाई ये आपने इस तरीके से सॉल्व करना है, ये ऐसे करना है, घर जाकर ये वाले काम करने हैं, वो वाले काम करने हैं, तो यू आर से आई वॉन्ट टू स्टडी। आप लोग क्या कहते हैं? सर पढ़ना ही नहीं, आई डोंट वॉन्ट टू स्टडी एंड आई डोंट वॉन्ट टू स्टडी। किताबें रखी साइड पे और बस सोना शुरू कर दिया, दिल नहीं चाह रहा, बाहर जाना है, घूमने जाना है, वो सब काम कर लेंगे मगर आप लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहली और सबसे मेन रीजन फॉर फेलियर क्या है कि आप लोगों की पढ़ाई में दिलचस्पी डेवलप नहीं होती, आप लोग पढ़ते नहीं, सबसे बड़ी रीजन। मेरा नहीं ख्याल कि इससे कोई बड़ी रीजन और हो सकती है, दैट यू गाइस डोंट स्टडी एट होम। आपको कोई टास्क दिया जाए, कोई असाइनमेंट, कोई सवाल, कोई न्यूमेरिकल, कोई थ्योरी का टेस्ट, कुछ भी हो, आप लोगों ने उस चीज को कभी भी पॉजिटिवली कंसिडर नहीं करना होता। आप लोगों के माइंड में होता है अच्छा ठीक है बाद में कर लेंगे, अभी बहुत टाइम पड़ा है, रिजल्ट के बाद कर लेंगे, लास्ट मंथ में कर लेंगे, थ्योरी का पेपर है, आराम से हो जाएगा, न्यूमेरिकल है, टाइम लगेगा, अभी मूड नहीं है। तो आप लोगों को जब तक पढ़ने की तरफ आपका शौक डेवलप नहीं होगा ना, तो काम फिर आपका मुश्किल ही होगा। तो सबसे मेन और सबसे बड़ी रीजन है कि आप लोग घर में स्टडी नहीं करते। नेक्स्ट, इफ वी टॉक अबाउट, अगर आप लोग क्वेश्चंस चैट में क्वेश्चंस, अगर आप लोग को स्टडी करने का मौका मिल भी जाए, लेट्स से आप लोगों ने कहा कि हमने स्टडी करनी है, तो आपके पास कोई पैटर्न नहीं होता। ये किन बच्चों की बात हो रही है सर? ये उन बच्चों की बात हो रही है, ये उन बच्चों की बात हो रही है जो कि अपने घर में खुद ही से लेक्चर ले रहे होते हैं यूट्यूब से, उनके पास कोई स्ट्रक्चर ही नहीं है। आई एम नॉट इन फेवर कि यार जो ठीक है आपको हमेशा ही कॉलेज के पास आना चाहिए, नहीं, अगर आपको लेक्चर्स अवेलेबल हैं, यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, फ्री कोर्सेज हैं, क्रैश कोर्सेज हैं, रिविजन हैं, आप करें, मगर करने से पहले एटलीस्ट उसकी एक पहली क्लास देख लें जिसमें बकायदा ओरिएंटेशन डिस्कस होगी। तो जब आपको पढ़ने का कहा जाए आप लोग नहीं पढ़ते हैं, और जब आपको कहा जाए कि भाई पढ़ना है, तो फिर अनफॉर्चुनेटली आपके पास उसका कोई खास स्टडी पैटर्न अवेलेबल नहीं होता।
तो फिर आपकी शक्लें ऐसे रंगी होती हैं, काम करने को दिल भी नहीं जा रहा होता है, चक्कर भी आ रहे होते हैं, किताबों के पेजेस पलट रहे होंगे, उस समय नहीं आ रहा होगा क्या करूं क्या ना करूं, तो कोई स्टडी पैटर्न नहीं। अच्छा, मजे की बात ये है कि जो जो हम रीजंस को डिस्कस कर रहे हैं ना, अल्टीमेटली ये रीजंस को अगर आप लोग पॉजिटिवली लें तो दैट वुड बिकम हाउ टू ओवरकम दोस फेलियर्स। जैसे भी हमने पहले बात की जो बच्चे पढ़ते नहीं है, इट मीन्स हम इसको कवर कैसे करेंगे, पढ़ाई करके। इसको कवर कैसे करेंगे, पढ़ाई करके। और जब हम कहते हैं कि बच्चे के पास पढ़ने के लिए कोई स्टडी पैटर्न नहीं है, इट मीन्स कि उसके पास अगर पैटर्न हो तो फिर वो आग लगा सकता है। आपको पता होना चाहिए कि डे वन पे आपने क्या करना है, इस वीक में आपने क्या करना है, आपने टेस्ट कब देना है, आपने मिड कब देना है, आपने क्वार्टर टेस्ट कब देना है, आपने किन चैप्टर्स को किन हफ्तों में डिवाइड करना है, थ्योरी वाले इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं, किन चैप्टर से आए, क्या टारगेट बेस्ड सवाल पूछता है, कहाँ से लॉजिकल सवाल पूछता है, कहाँ से रटने वाला सवाल पूछता है, ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। तब जाके, आई रिपीट, तब जाके आप उस पोजिशन में आते हैं कि आप उसको अच्छे से प्लान कर सके। तो एक स्टडी पैटर्न आपको हमेशा अच्छा प्लान डेवलप करने की कोशिश करता है। तो स्टडी पैटर्न आपको लाजमी बना लेना चाहिए। देन सर, पढ़ना भी है, प्लान भी है, आप क्या करें, आप थियरी का पेपर है, सर रिलैक्स करते हैं, चिल करते हैं, लैक ऑफ राइटिंग स्किल्स। अनफॉर्चुनेटली सबसे बड़ा रीजन, अगर आप मुझसे कहेंगे ना सर व्हाट आर द टॉप रीजन फॉर फेलियर, आई वुड से दिस, लैक ऑफ राइटिंग स्किल्स। आप जो समझते हैं कि आप लोग बहुत चैंपियन हैं, आपको अंग्रेजी बहुत अच्छी आती है और एग्जाम हॉल में बैठ के आप फटाफट फौरी फौरी से अंग्रेजी लिख सकते हैं, तो सर ऐसा नहीं होता। शायद मेरी बातें आपको चुभती ही भी लगती हो, शायद मेरी बातें आपको खराब लग रही हो कि सर उतना नहीं, क्या गंदी गंदी बातें कर रहे हैं हमारे साथ, हमें डांट रहे हैं कि हम फेल भी हुए, ऊपर से हम भी सुनाया कर रहा है। तो भाई ये रीजंस हैं और आपने इन रीजंस को ओवरकम करना है अगले सेशन के लिए। अगर आपने पास होना है, अगर आपने आगे बढ़ना है, तो आपको इन रीजन से अपने आप को निकालना है, आपने इन रीजंस के ऊपर अपना अबूर हासिल करना है, आपने राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, आपने टेस्ट वगैरह देने हैं, ये बहुत जरूरी है। अदरवाइज क्या होगा कि जब आप एग्जाम हॉल में बैठते हैं तो फिर आपको कुछ समझ आ रही होती है कि मैं करूँ तो मैं करूँ क्या। तो यू शुड डेवलप गुड राइटिंग प्रैक्टिस। कैसे हो सकता है, आपको टेस्ट देने चाहिए कॉलेजेस के अंदर, अगर टेस्ट सेशन चल रहा है वो दें, क्लास टेस्ट हो रहे हैं वो दें, 5 चैप्टर की प्रैक्टिस रगड़ के करें, इतनी करें इतनी करें कि आपका हाथ, आपका दिमाग, हैंड आई कोऑर्डिनेशन, हैंड माइंड कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छी हो। एग्जाम हॉल में बैठ के आपको सोचना ना पड़े, या अगर आपके पास कम टाइम हो तो आप फटाफट से लिखना रहे हो, एग्जाम हॉल में बैठ के आप टेंशन ना हो रहे। तो सर देर शुड बी अ गुड राइटिंग प्रैक्टिस, और ये कैसे हो सकती है, इट कम्स विद अ गुड प्रैक्टिस ऑफ पास्ट पेपर्स, इट कम्स विद अ गुड टेस्टिंग सिस्टम, या जो क्लास में हो रही हो वो भी, और इवन आप उसको अलग से भी ले सकते हैं। देन सर फोर्थ, आपके पास कोई रिवीजन प्लान नहीं होता। आप लोग इसमें से गुजर के आए हैं तो आपको ये होगा कि जब आप लास्ट मंथ में थे तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज थे। वो कंफ्यूज इसलिए थे क्योंकि उनको पूरे 6 महीने में बताया ही नहीं गया कि इंपॉर्टेंट एरियाज कौन से हैं, लेस इंपॉर्टेंट एरियाज कौन से हैं, किन पे ज्यादा फोकस करना चाहिए, किन पे कम करना चाहिए। अब अगर कुछ बच्चे ऑडिट के मुझे सुन रहे हैं तो उनको मैं एक बात बताता चलूं। हमारे पास एक चैप्टर होता है रिपोर्ट्स का, और आपको पता है कि वहां से 20 25 30 सवाल लाजमी बन रहा होता है। अब मेरे पास एक बच्चा आया, मुझे आगे कहता है कि सर इसमें से मैंने 2 3 सवाल कर लिए, बहुत है ना। तो मैंने कहा भाई क्या कर रहे हो, कहता सर बस इतने ही कर लेते ना, हमने तो कर इतने ही बहुत होते हैं मेरा ख्याल से प्रैक्टिस के लिए। मैंने कहा भाई क्यों, कहता सर वो हमें तो कुछ भी नहीं बताया गया इस चीज के बारे में। तो इसका मतलब क्या है कि बच्चे को डायरेक्शन लेस फेंक दिया गया, बच्चे को बिल्कुल ही डायरेक्शन लेस मार्केट में उतार दिया गया, भाई तुम जाओ बाजार के, बस टक्कर मारो और जाके खुद ही खुद ही से सब कुछ खुद ही कर लो। तो आपके पास एक फॉर्मल रिवीजन प्लान होना चाहिए, देयर शुड बी अ रिवीजन प्लान विद यू गाइस। इससे क्या होगा, इससे आप अच्छे तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे। आपको पता होगा कि आपने किस टाइम पे क्या करना है, कब आपने इंपॉर्टेंट एरियाज करने हैं, कौन से एरियाज लेस इंपॉर्टेंट हैं, कौन से सवाल करने चाहिए। इवन हम आपको सेशन एंड के ऊपर लिस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर रहे होते हैं कि चलो बच्चे ने अगर कुछ भी नहीं किया पूरे साल तो कम से कम ये गिनती के 10 12 15 20 सवाल करके चला जाए, ताकि उसका एक कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाए और वो एग्जाम में कुछ हद तक अच्छा परफॉर्म कर सके।
तो सर सबसे बड़ा रीजन क्या है कि आप लोग पढ़ते नहीं हो, उसके बाद अगर पढ़ने को बैठ जाए तो आपके पास कोई स्ट्रक्चर नहीं होता, लिखना नहीं आता, और एंड पे देयर इज नो सच रिव्यू प्लान, और आप एग्जाम से पहले टक्करे मारे होते हैं, डिफरेंट फेसबुक पे जाके मार्केट सर्च करते होते हैं कि भाई अच्छा इसमें से क्या कर लो तो कितने मार्क्स का पेपर आ जाएगा, अच्छा ये सब्जेक्ट का ये टीचर कौन सा अच्छा है, ये कौन सा अच्छा है, वो कौन सा अच्छा है। भाई छोड़ दे फेसबुक को कुछ टाइम के लिए, साइड में रखें, हमने अपना पेपर पास करना है। मुझे बस ये पता है कि हमने अपना पेपर पास करना है, और हमने तमाम गलत चीजों को बिल्कुल साइड पर रख के, किनारे पर रख के चलना है कि भाई अब मेरे पास टाइम कम है, नाउ आई हैव टू कंप्लीट एंड नाउ आई हैव टू पास द पेपर। मेरी बातें बुरी लग रही होंगी मगर सुने, जब तक आप सुनेंगे नहीं तब तक आप सीखें। मेरी बात आपने बहुत सुन ली है, आपको मैं एक छोटी सी वीडियो सुनाऊंगा, 8 मिनट की है, अपने तसल्ली के साथ उस वीडियो को सुनना है और उसके मुताबिक आपने फैसला करना है कि आप किस किस तरह के रीजंस के अंदर इन्वॉल्व है। लेट्स प्ले दिस फॉर यू। दुनिया में 3 तरह के स्टूडेंट्स होते हैं, एक वो जो पढ़ते नहीं, दूसरे वो जो बहुत पढ़ते हैं पर एग्जाम में एवरेज स्कोर करते हैं, लेकिन एक तीसरी स्मॉल कैटेगरी होती है जिसमें बच्चे स्ट्रेटेजिकली पढ़ते हैं और एग्जाम में आउटस्टैंडिंग रिजल्ट्स लाते हैं। सो व्हाट मेक्स देम डिफरेंट एंड व्हाई इज इट दैट मेजॉरिटी स्टूडेंट्स मेहनत करने के बावजूद भी एवरेज रह जाते हैं? So, sit down with a pen and paper, क्योंकि इस वीडियो में हम उन सभी रीजंस को अनकवर करेंगे जो आपकी एवरेज या बैड रिजल्ट्स का कारण है। जो पढ़ते नहीं, दूसरे वो जो बहुत पढ़ते हैं पर एग्जाम में एवरेज स्कोर करते हैं, लेकिन एक तीसरी स्मॉल कैटेगरी होती है जिसमें बच्चे स्ट्रेटेजिकली पढ़ते हैं और एग्जाम में आउटस्टैंडिंग रिजल्ट्स लाते हैं। सो व्हाट मेक्स देम डिफरेंट And why is it that majority students मेहनत करने के बावजूद भी average रह जाते हैं? So sit down with a pen and paper, क्योंकि इस वीडियो में हम उन सभी reasons को uncover करेंगे जो आपके average या bad results का कारण है। The first reason is that you're studying more than you can handle. हो सकता है कि आपको एक particular subject difficult लगता हो, या time की कमी हो and आप उसे enough attention नहीं दे पा रहे, तो इट्स बेटर कि आप 10 से 7 चैप्टर्स ही पढ़ो, लेकिन उन्हें अच्छे से पढ़ो और अच्छे से समझो। 10 टॉपिक्स में पुअरली परफॉर्म करने से अच्छा है कि आप 7 टॉपिक्स में एक्सेल करो। बेसिकली फोकस ऑन क्वालिटी ओवर क्वांटिटी। अपने टीचर से पूछो या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो एंड फिगर आउट कि कौन से टॉपिक सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट एंड स्कोरिंग है एंड उन्हें सबसे पहले फिनिश करो। प्लस यहाँ पर यह भी समझना जरूरी है कि आपको ओवर स्टडी नहीं करना है कि भाई मैं तो मल्टीपल बुक्स से पढ़ रहा हूँ, मल्टीपल नोट्स बना रहा हूँ। नो, डू नॉट ट्राई टू फोर्स एक्सेस मटेरियल इन योर ब्रेन। इससे आप खुद पर अननेसेसरी प्रेशर डाल रहे हो, बोथ मेंटली एंड फिजिकली। क्या पता आप एग्जाम डे पे अपनी मेन बुक की चीजें रिकॉल करने में स्ट्रगल करो। इंटेंसली पढ़ो, यानी आप हर सेशन में पूरे फोकस एंड कॉन्सेंट्रेशन के साथ पढ़ो, बट उतना ही पढ़ो जितना की जरूरी हो। सेकेंड रीजन इज कि आप अपने डाउट्स क्लियर नहीं कर रहे हो। मोस्टली बच्चे क्लास में ध्यान नहीं देते और जब एग्जाम्स आते हैं तब उनको कंफ्यूजन होती है कि ये कैसे हुआ, ये ऐसा क्यों है, इस चैप्टर में ये बोलना क्या चाह रहे। आई नो वी ऑल फील दैट। सो ऑब्वियसली इससे आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं होते और आप चीजों को समझने के बजाय उन्हें रटने लगते हो कि भाई बुक में जो भी लिखा है उसे बस छाप दूंगा। बट देन मोस्टली इससे आपको एग्जाम के वक्त वो इन्फॉर्मेशन ठीक से याद ही नहीं रहती। क्यों? क्योंकि आपने उसे समझा ही नहीं। एक बेसिक फॉर्मूला की भी समझना होने से आप एग्जाम में कंफ्यूज हो जाओगे कि आपको उसे कैसे एंड कहाँ अप्लाई करना है, और अगर आप बिना समझे गलत आंसर लिख दोगे तो नेगेटिव मार्किंग भी होगी। इसलिए जितना हो सके डाउट्स क्लियर करो। रिमेम्बर, जब कोई टॉपिक चैलेंजिंग होता है एंड आप उन छोटी छोटी चीजों को समझने के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट डालते हो तो उसके याद रहने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। द सेकंड पार्ट ऑफ दिस पॉइंट इज दैट यू आर नॉट क्यूरियस। जब आप एग्जाम के लिए पढ़ रहे होते हो तो आपके दिमाग में क्वेश्चंस आते हैं कि ऐसा क्यों हुआ या ऐसा क्यों करते हैं। स्टूडेंट्स डोंट रियलाइज दिस, बट अगर आपके दिमाग में ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं एंड उनके आंसर्स बुक में डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है तो डोंट इग्नोर देम, क्योंकि कई बार एग्जामिनर्स ऐसे ट्विस्टेड क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं जिनके आंसर्स बुक में डायरेक्टली अवेलेबल ना हो। सो अगर आपने थर्ली पढ़ाई नहीं की होगी तो आप एग्जाम में कंफ्यूज होंगे एंड आपका टाइम भी वेस्ट होगा। Therefore, it's always better to note down such questions and clarify them with your teachers. Number 4, you don't follow a study plan. Benjamin Franklin
न्यूटन का एक फेमस कोट है, इफ यू फेल द प्लान यू आर प्लानिंग टू फेल। मुझे समझ नहीं आता कि कैसे स्टूडेंट्स बिना प्लानिंग के एग्जाम प्रिपरेशन करते हैं। आइडियली आपकी प्लानिंग एग्जाम के 6 महीने पहले से ही शुरू हो जानी चाहिए। दिस इज मोस्टली फॉर कंपेटिटिव एग्जाम्स, जिसमें आप अपने सारे सब्जेक्ट्स एंड चैप्टर्स को 6 मंथ्स के टाइम पीरियड में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो। देन यू नीड टू मेंटेन अ डेली शेड्यूल, जिसमें आप लर्निंग, रिविजन, नोट्स, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, इन सब के लिए सेपरेटली टाइम ब्लॉक कर रहे हो। एग्जाम्स के वक्त टाइम मैनेजमेंट इज की। आप एक सब्जेक्ट में 2 महीने वेस्ट नहीं कर सकते। व्हेन यू हैव अ प्लान सेटिंग डेडलाइंस कि इस टाइम तक ये चीजें हो जानी चाहिए, तो उससे आपकी प्रेपरेशन ऑन ट्रैक रहती है। यू गेट टू सी द बिग पिक्चर कि आपका शेड्यूल टाइट है। अगर आप प्रोक्रेस्टिनेट करोगे तो आपका सिलेबस फिनिश नहीं हो पाता। सो प्लानिंग से आप डिसिप्लिन रहते हो एंड आपकी प्रेपरेशन भी स्मूथ भी होती है। लेट मी नो इन द कमेंट्स कि आप एग्जाम से कितने दिन पहले पढ़ना शुरू करते हो। अब बचे हैं पॉइंट नंबर 5, 6 एंड 7, जिनमें मैंने कुछ नोटेबल मिस्टेक्स कवर किए हैं जो मेजोरिटी स्टूडेंट्स करते हैं। लाइक नंबर 5, यू आर स्टडिंग प्रॉपर्ली बट यू आर आंसरिंग रॉन्गली। यानी आपके पढ़ने का तरीका तो सही है, लेकिन आपकी आंसर राइटिंग स्किल्स वीक है। समटाइम्स स्टूडेंट्स क्वेश्चन में दिए गए डायरेक्टिव्स को केयरफुली ऑब्जर्व नहीं करते, जैसे डिस्कस, क्रिटिकली डिस्कस, जस्टिफाई, डिस्क्राइब, एंड गलत अंडरस्टैंडिंग की वजह से गलत आंसर लिखकर आ जाते हैं। ये बहुत ही बेसिक बट इम्पोर्टेंट स्किल है जो स्टूडेंट्स विद प्रैक्टिस ही डेवलप करते हैं। एग्जाम में क्वेश्चंस को केयरफुली पढ़ो सो दैट यू नो कि एग्जामिनर आपसे क्या पूछना चाह रहा है। ऑल्सो मेक श्योर कि आप ओवर एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं एंड आप मार्क्स या वर्ड लिमिट के अकॉर्डिंग ही आंसर लिख रहे हो। जैसे इफ द आंसर लिमिट इज 100 वर्ड्स तो रिस्पेक्ट दैट वर्ड लिमिट, क्योंकि ओवर एक्सप्लेन करने के आपको एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलेंगे और ना ही आपको एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा। The best step to avoid such mistakes is that अपने reading time में इन hook words को underline करो और बिल्कुल short phrases में उस answer के points या keywords बगल में लिख दो। इससे आप बाद में उन्हें भूलोगे नहीं and उन्हें recall करने के चक्कर में आपका time भी waste नहीं होगा and इससे आप quality and accurate answers लिखोगे। Number 6, you are ignoring your weaknesses. आप सिर्फ अपनी strengths पे focus कर रहे हो and अपनी weaknesses को avoid कर रहे हो। Every time you give an exam and you don't clear it, then you know कि आपसे कहाँ चूक हुई है। हो सकता है कि आपकी time management सही नहीं थी, या आपने ठीक से revise नहीं किया, या फिर आपने numerical section ठीक से नहीं बनाया, या आपकी तैयारी ही enough नहीं थी और आपको और पहले से अपनी तैयारी शुरू करनी चाहिए थी। So you need to accept such mistakes and work on them for your next attempt. Make sure कि आप उन mistakes को दोबारा repeat ना करें, उनके लिए accordingly prepare करें। Sometimes students ऐसी चीजों को जानते हुए भी end moment तक neglect करते हैं and फिर exam date पे वापस पछताते हैं। And the last point is that you study passively. जैसा कि मैंने previous points में कहा कि अगर आपके लिए studying एक challenging and stimulating task नहीं है, तो आप effectively नहीं पढ़ रहे हो। सिर्फ highlight करने से and information को बार-बार read करने से आप उससे familiar होते हो, आप उसे understand नहीं करते। आप जितना मटेरियल के साथ फिजिकली एंड मेंटली एंगेज करोगे, आप उसे और बेहतर अंडरस्टैंड करोगे। डेल्स कॉन ऑफ एक्सपीरियंस के मुताबिक स्टूडेंट्स जो पढ़ते हैं उसका सिर्फ 10% याद रखते हैं, जो सुनते हैं उसका 20% याद रखते हैं, लेकिन जो करते हैं उसका वो 90% याद रखते हैं। इसलिए रीड करने से ज्यादा एक्सपीरियंस करने पर फोकस करो। यूज द टीचिंग मेथड, यानी जो भी चीजें याद करते हो उसे सिंपल लैंग्वेज में खुद को या किसी फैमिली मेंबर को एक्सप्लेन करने की कोशिश करो एंड टेस्ट योर मेमोरी एंड अंडरस्टैंडिंग। इसके अलावा आप बुक बंद करके सिर्फ एक पेज में पूरे चैप्टर को समराइज भी कर सकते हो या उसके माइंड मैप्स भी बना सकते हो। तो लर्निंग के लिए आप और भी कई मेथड्स यूज कर सकते हैं जिन्हें मैंने इस वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन किया है। ये साइंटिफिक मेमोराइजेशन टेक्निक्स है जो जी कुछ समझ आया का? कुछ समझ आया कह रहे बच्चों, बातें कर रही। ये है वो शॉर्टकट्स, वो रीजनिंग जो कि आपको काफी ज्यादा हेल्प कर सकती हैं अगर आपने अपना पेपर पास करना है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे हमें देखने को मिली है, दैट इज द टीचिंग मेथड। देखें, आपने समझ लिया, क्लास में बैठे हुए आप टीचर पढ़ा रहे हैं, आपने बात की समझ ली है, आपको बात समझ आ गया, आपने कहा अच्छा यार ठीक है ओके। क्लास के बाहर गए या लेक्चर बंद किया, वो बात हवा में थी, आपके माइंड में 50% तक बैठ गई है।
अगर आप उसको फौरन से रिवाइज नहीं करेंगे, अगर आप उसको फौरन से रिवाइज नहीं करेंगे तो वो बातें कभी भी आपके दिमाग में 100% क्लैरिटी के साथ नहीं बैठने वाली। तो सबसे पहले आपने सिलेक्टिव स्टडी नहीं करनी है, आपको किसी भी तरह की कोई सिलेक्टिव स्टडी करने की जरूरत नहीं है। यू हैव एन एम्पल टाइम, नवंबर है, दिसंबर है, जनवरी है, फरवरी है, 4 महीने पूरे पड़ेंगे, 14 हफ्ते, 14 से 15 हफ्ते आपके पास है। मार्च के फर्स्ट वीक में हमारे पेपर होते हैं और मोस्ट प्रोबेबली फेब के थर्ड वीक तक हम लोग अपनी रिवीजन, अपने क्रैश बैचेस को लेके चल रहे होते हैं। और उसके बाद एग्जाम से एग्जैक्ट 2 वीक्स पहले आपका फुल फ्लेज मॉक भी हो रहा होता है। तो भाई सिलेक्टिव स्टडी नहीं करनी, नहीं करनी, नहीं करनी। मैं दोबारा फिर से आपका एम्फोसाइज कर दूं, सवाल आने शुरू हो गए हैं, अभी मैं कोई क्वेश्चंस टेक अप नहीं कर रहा, तो काइंडली ऑडिट में क्या चेंजेस आई हैं, एमएफए में क्या चेंजेस आई हैं, ये चीजें बाद में करेंगे, पहले जरा मेन बातों की तरफ आए। लास्ट मंथ प्रिपरेशन में आपकी रिविजन होनी चाहिए, या अगर आपने फास्ट ट्रैक उठा लिया है तो देयर शुड बी ऑफ बिजनेस लॉ एंड टैक्स ओनली। फास्ट ट्रैक में आके कभी भी आपने FAR 1 या कॉस्ट का पेपर पिक नहीं करना। अगर न्यूमेरिकल पेपर्स आपने पिक किए हुए हैं थ्रेटिकल पेपर्स के साथ, तो न्यूमेरिकल पेपर को उसका ड्यू टाइम दें, मगर थ्रेटिकल पेपर का टाइम निकाल के न्यूमेरिकल को फीड ना करें। आई रिपीट, थ्रेटिकल पेपर का टाइम निकाल के न्यूमेरिकल को आपने फीड करने नहीं बैठ जाना। न्यूमेरिकल अपनी जगह पे चलने दें और थ्रेटिकल पेपर को कंसिस्टेंटली कम से कम 1 घंटा दें, चाहे वो ऑडिट हो, चाहे वो बीला हो, चाहे वो सीला हो, चाहे वो MFA हो, चाहे वो टैक्स हो, कुछ भी हो। अगर वो एक थ्योरी का पेपर है या थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल मिक्स पेपर है तो उसको एटलीस्ट गिव एन आवर कंसिस्टेंटली देना। 6 डेज अ वीक पढ़ना, चाहे संडे ऑफ करें, संडे को कुछ ना करें, मगर 6 डेज अ वीक आपने कहानी को लेकर चलना। टेस्ट दें, राइटिंग प्रैक्टिस करें, भाई राइटिंग प्रैक्टिस करनी बहुत जरूरी। आप लोग कब सीखेंगे, बहुत बच्चे मैंने देखे हैं थ्रू आउट द सेशन कुछ नहीं करते और एग्जाम में जाके फर्स्ट टाइम पेपर को अटेम्प्ट कर रहे होते। मुझे याद अभी भी आ रहा है कि मैंने एग्जाम से 3 हफ्ते पहले बी लॉ का एक फुल फ्लेज पेपर डिस्कस किया था एंड आई वॉज शॉक्ड टू सी कि बच्चे यही नहीं जानते थे कि इस पेपर में MCQs भी होते। बच्चों को नहीं पता था, उनको बताया ही नहीं गया था, वो जहां जहां से आए थे देवर अनवेयर हो क्या रहा है, बस उनको डरा के पढ़ाया जाता। तो कभी भी आपने डर के नहीं पढ़ा। अपनी शॉर्ट कमिंग्स को खुद से रियलाइज करना शुरू करें डेली बेस के ऊपर। सोने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आज का आपका क्या टारगेट था, आपने क्या टारगेट मीट कर लिया और क्या टारगेट आपका रह गया। अपना माइंड सेट बनाए, अपने लिए कुछ प्लान बनाए, डेडलाइंस बनाए। आपको पता होना चाहिए कि आज मुझे ऑडिट के ये 2 चैप्टर तैयार करने, आज मुझे IA 16 यहाँ तक कवर होना चाहिए, मैंने 4 न्यूमेरिकल्स करने थे, वो हो गए या वो नहीं हुए, सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। रिलाय करें पास पेपर के ऊपर, मगर इतना ना रिलाय कर बैठे कि बस वही आप अपना किबला बना लें। वो करें, बुक रीडिंग करें और क्वेश्चन बैंक सवाल करें, एग्जाम्पल्स देखें, टेस्ट देखें, अनसीन क्वेश्चन को ऑप्ट करें, मगर अनसीन क्वेश्चन वो होने चाहिए जो कि आई कैप के पेपर पैटर्न के मुताबिक हो। अब कहना तो नहीं चाहिए मगर अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे इदारे इस प्रैक्टिस में घुस चुके हैं कि वो आपको ACCA के, ICW के, PIFA के, सीमा के वो सवाल निकाल कर देंगे जो कि लिखने में बहुत आसान होंगे और आपको लगेगा कि आप अनसीन सवालों की प्रैक्टिस कर रहे हैं जो कि टेक्निकली गलत है। उसका काम ही अनसीन वाला नहीं, क्यों? क्योंकि वो ICAP के पेपर पैटर्न के मुताबिक है ही नहीं। कभी कभी लक आपका साथ नहीं देती है, आप एग्जाम के अंदर अंडर परफॉर्म कर जाते हैं, जो चीज आप सोच गए होते हैं। अगर आपको शुरू में 2 सवाल बाउंसर वाले मिल जाए तो आप पहले हमेशा बैकफुट पे खेलते हैं, फ्रंट फुट मारने की कोशिश ही नहीं करते। तो कभी भी किसी भी सवाल से एग्जाम हॉल में बैठ के घबराना नहीं है। 1 सवाल मुश्किल होगा, 2 सवाल मुश्किल होंगे, 8 में से 10 में से 9 में से 7 में से, और भाई 4-5 सवाल तो आते होंगे। हर सवाल का 50% तो कर सकते हो ना, हर सवाल का 50% तो कर सकते हो, और हमें क्या चाहिए पास होने के लिए 50%। तो ये जरूरी है। फिर
पेपर सिलेक्शन भी आप लोग इंटेलिजेंटली नहीं करते, कैफ वन के साथ ऑडिट भी किया होता है। वो तो शुक्र है आईकेएम ने F1 F2 और कॉस्ट और एमएफए के ऊपर कुछ ना कुछ काम किया, अदरवाइज तो बच्चे स्टार्टिंग के अंदर F2 पहले पिक करते हैं, F1 बाद में पिक करते हैं, एमएफए पहले पिक कर लेते हैं, कॉस्ट को समझ नहीं आती है। क्यों? सीनियर्स ने कहा था। मेरे दोस्त का भी पेपर पास हो सकता है, मैं तुम्हारा पेपर पास करवाता हूँ। वो भाई ऐसे नहीं होता, प्लानिंग प्लानिंग इज द की। और अगर आपसे प्लान नहीं बन रहा तो हमें बताएं, हम आपको प्लान करने में हेल्प करें। तो प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अपने आप को सीरियसली लें। आईकैप आपको डिस्क्वालीफाई करने के बहुत करीब करीब खड़ा हुआ है। आप लोगों ने कब सीरियस होना है भाई, कब सीरियस हो गए, कब खुद के अंदर का इंसान जगाओगे, कब आप लोग इस पोजीशन में आओगे कि आप लोग अपने वालदैन को 100% फुली सपोर्ट कर सको। ये उसी वक्त होगा जब आप कम से कम कैफ क्वालिफाई कर चुके होंगे और आर्टिकल्स में एंटर हो चुके होंगे। अभी से आर्टिकल्स की फिक्र भी लेना गलत है। मुझे पता है अभी बच्चे आते हैं कैफ में, सर वो मेरे आर्टिकल्स का क्या बनेगा, मुझे कौन सी फॉर्म मिलेगी, अच्छा फॉर्म में काम क्या होगा, डिपार्टमेंट कैसा होगा, अभी ये सोच नहीं है। आप लोग यहाँ तो बहुत आगे का प्लान कर लेते हैं या बहुत ही ज्यादा पैसिव चले जाते हैं। फिर बच्चों में भी एक उल्टा लर्निंग ऑफ पाया जाता है, रिजल्ट आता है, बच्चे ओवर एम्बिशियस हो जाते हैं। मैं आग लगा लूंगा, फिर आहिस्ता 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 ये कर्व ड्रॉप होता है, होते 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 कर्व उल्टा हो जाता है। फिर जो आपने शुरू में आग लगानी थी वो आप सर्दियों में ठंड में जाके बैठे होते हैं, और वैसे भी आगे मौसम भी सर्दियों का आ रहा है। तो काइंडली काइंडली प्लीज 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 सीरियस हो जाए, अपनी पढ़ाई को लेके, अपने स्टडी को लेके, अपने पैटर्न को लेके, अपनी कहानियों को लेके, यू शुड बी मैच्योर्ड इनफ, यू शुड बी सीरियस इनफ कि भाई आपको पता होना चाहिए कि आप कहाँ पे लैंड करने। मैं मजे के बाद आपको बताता हूँ, पेपर करते टाइम आपको पता होता है कि आप फेल हैं या आप पास, छोड़ देना है कि आपने क्या रिजल्ट होना है क्या रिजल्ट नहीं देना, आपको खुद को पता होता है। डीप डाउन इनसाइड यू नो कि मैं पास हो रहा हूँ या मैं फेल हो रहा हूँ। कभी कभी तो एग्जाम में जाने से पहले आपको पता होता है कि भाई मैंने सिर्फ जाना है साइन करने के लिए, दो तीन सवाल कर रहा हूँ और फिर बाद जाके कहूंगा आई कैन पास ही नहीं कर। तो हमेशा जब आप पेपर देख आए ना, तो एक चिट्ठी पर एक स्लिप ऑफ पेपर पर लिख के लिख लिया करें कि आप पास हैं या फेल हैं, और रिजल्ट आने से 15 मिनट पहले वो चिट्ठी खोल लिया कर, वही होगा जो आपने आगे लिखा होगा। आई कैप चेंज नहीं करता, आई कैप जान के फेल नहीं करता। आई कैप का 100% टारगेट होता है वो आपको कम से कम पासिंग की तरफ फेंके, फिर किस बेस पे फेंकेगा वो आपके अपने सॉल्व हुए पर्चे होते हैं। तो प्लीज ब्लेम गेम करना बंद करें, एंड यू शुड ऑल बी फोकसिंग ऑन योर नेक्स्ट एंड अपकमिंग अटेम्प्ट। जो पेपर फेल हुए उन्हीं को दोबारा से ऑफ कर लें, नया पेपर पिक ना करें। अगर करना है तो वो पेपर पिक करें जो कि रिलेटिवली हल्का है, जिस तरह सी लॉ वो वाइब पेपर है जो कि हल्का है, आप उसको ऑफ कर सकते हैं। नेक्स्ट, रिएक्शन आफ्टर फेलियर, ये मेरे मतलब का कॉन्सेप्ट होता है। दो तरह के बच्चे होते हैं, सर फेल हो गया अल्लाह तो वक्त सर डीम बैठा हूँ पता नहीं क्या बनेगा, आई कैन जान के फेल कर दिया है, डू नॉट डिस्टर्ब का तख्ता लगा के बैठ जाते। फिर वो बच्चे भी होते हैं जो कहते हैं सर मैं मोटिवेटेड हूँ, मैंने चैलेंज खत्म किया है, आई एम अप फॉर द टास्क, मुझे बताएं मुझे क्या करना है। दे फील कॉन्फिडेंट। आपने हमेशा चैलेंज को एक्सेप्ट करना है, ना कि इस भाई की तरह सर रख के बैठ जाना कि भाई मुझसे पेपर पास नहीं होता। तो यू शुड ऑलवेज एक्सेप्ट चैलेंज। करना आपने क्या है, आपने फेलियर को अवॉइड कैसे करना है, 5 स्टेप्स है। आपने डेली क्लासेस लेनी है, अगर आप क्लासेस ले रहे हैं तो आपने उनको डेली लेना, चाहे वो लाइव क्लासेस हो, चाहे वो चलती हुई क्लास की रिकॉर्डिंग हो, या चाहे वो एक फिजिकल क्लास हो। किसी भी पैटर्न पे आप हैं, ऑनलाइन पे हैं, कॉम्बो पे हैं, फिजिकल पे हैं, लाइव पे हैं, आजकल तो थोक के हिसाब से तो मोड्स हैं। डेली जब जब आपकी क्लास होती है तब तक वो क्लास अटेंड करें, क्लास वर्क करें, जो टेस्ट जो असाइनमेंट दी जा रही है अटेम्प्ट करें, कम से कम किसी भी सब्जेक्ट को किसी भी चैप्टर को 2 से 3 दफा नजरों से गुजारे, उसको रिवाइज करें। और प्लीज
सोशल मीडिया के वो जो चांद सितारे मुर्शिद ये वो इनसे दूर रहे। ये इस तरीके से आपके माइंड को डाइवर्ट करते हैं कि आपको पता भी नहीं चलता और आप उनके ट्रैप में फंसते चले जाते। आप लोग खुद जरा देखिएगा, जब आप फेसबुक से दूर होंगे ना आपका माइंड शांत होगा, आप खुद कभी भी कंफ्यूज नहीं हो पा रहे होंगे। 99% कंफ्यूजन ये फेसबुक के ग्रुप्स वगैरह फैला रहे होते। तो प्लीज इस फेक सोशल मीडिया से भी दूर रहे। सर देखिए, अगर तो रिजल्ट के बाद आपने कोई नया पेपर पिक करना है तो आई एम काउंटिंग यू एज अ न्यू स्टूडेंट। अब यहाँ पे हमारे पास कैटेगरीज है। पोस्ट रिजल्ट के बाद दो डिफरेंट तरह के बच्चे होते हैं। एक वो बच्चे जो कि पास हो चुके हैं और उन्होंने अगला पेपर ऑप्ट करना है और 4 माह के अंदर 14 वीक्स के अंदर क्लियर करना है, उसको हम कहते हैं न्यू स्टूडेंट। तो भाई आपने डेडिकेटेड क्लासेस लेनी हो, चाहे फिजिकल हो, ऑनलाइन हो, कॉम्बो मोड, फ्लाम मोड, ये मोड, वो मोड, कोई भी मोड हो, डेडिकेटेडली पढ़ें, टेस्ट दें, असाइनमेंट्स दें और फास्ट पेस पे खुद को प्रिपेयर करते चले जाए। ओल्ड स्टूडेंट जो फेल हो गया है और उसके 42 से कम नंबर है, ये बात नोट कर लें, अगर आप पुराने बच्चे हैं और आप फेल हो गए हैं खुदा खासा और आपके मार्क्स 42 से कम है, तो आपको लेक्चर्स की 100% जरूरत है। और अगर आप 42 या उससे ऊपर खड़े हुए हैं पर आपको लेक्चर्स की जरूरत नहीं है। इट मींस कि आपकी प्रैक्टिस में मसला है, आपकी सवालों को अटेम्प्ट करने में मसला आ रहा है, देन यू शुड बी फोकसिंग ऑन द राइटिंग प्रैक्टिस। फिर आपको टेस्ट सेशन ज्वाइन करना चाहिए और अगर 42 से कम है तो आपको डेडिकेटेड पोस्ट रिजल्ट क्लासेस देनी चाहिए अलोंग साइड टेस्ट सेशन, और अपनी रिवीजन को साथ साथ देखे चलना चाहिए। तो ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें काइंडली, इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लें, जिंदगी में हमेशा काम आएगा। इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लें, जिंदगी में हमेशा काम आता रहेगा। ले लिया जी, मुझे बताइएगा ले चुके स्क्रीनशॉट जी भाई? हो ठीक है, और पीछे से ये स्क्रीनशॉट ले रहे हैं। ये वो रीजन है जो कि हर बच्चे में ही पाई जाती है, 100% हर बच्चा इन्हीं रीजन से गुजरता है। दीज आर द मेन कॉजेस फॉर फेलियर, ना पढ़ना, रिवीजन ना करना, प्लान ना बनाना, सोशल मीडिया, मोर फोकस ऑन मैरिटल पेपर्स, इल प्रिपरेशन, लास्ट मंथ प्रिपरेशन, हर किसी के नोट्स, हैंडआउट, सवाल, मटेरियल पढ़ के प्रैक्टिस करना। भाई थोक के हिसाब से सवाल प्रैक्टिस नहीं करने हैं, 10 चैप्टर आते हैं ना 12 में से, उन 10 को ही फोकस कर लो, उन 10 के 10 सवाल 10 दफा कर लो, वो बहुत है। मगर ये पकड़ लिया, वो पकड़ लिया, फिर परेशान, इसके करूँ या उसके करूँ, भले तो मैंने इसने कहा था। खुद ही पहले आप फंसते हैं और फिर आप खुद ही परेशान भी होते। तो सर दीज आर द थिंग्स फ्रॉम विच यू कैन अवॉइड फेलियर। फिर अगली बात करते हैं, अगली अटेम्प्ट को प्लान कैसे किया जाए। मुझे बताइए यहाँ तक सारी बातें क्लियर है? यहाँ तक थोड़ा बहुत मोटिवेटेड फील कर रहे हैं? मैंने आपको रीजन तो बता ही दी है, साथ साथ वो बातें भी बता रहा हूँ जो कि आपको जरूरत है इन चीजों को ओवरकम करने की। यहाँ तक सारी बातें क्लियर है? मुझे क्वेश्चन से जरा आप जरा बताइएगा जल्दी से कि यहाँ तक सारी बातें क्लियर है आप सबको, फिर अगली बात करें प्लानिंग की। जी मैं हर एक से सुनना चाहता हूँ, जो बच्चे जानने वाले हैं मैं उनका नाम भी ले लूं। जी मोमिना एंड कंपनी, मोमिना, उसामा, हारून भाई, मियाँ हमजा, जुनेर, उसामा तयूम, तैयब हुसैन, मियाँ हमजा, सदी, हाफिज हुजैफा, मोहम्मद जमील, तैयब हुसैन, अली तारिक, अब्दुल अजीज, उमर फरीद, सारे बच्चों को सारी बातें कह। ठीक है जी, अगली बात करते हैं कैप को कैसे प्लान करें। सर इस वक्त जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ना, इट इज योर डेट शीट और ऊपर कुछ कलर्स भी शो हो रहे हैं। ऑरेंज कलर ये शो कर रहा है कि ये पेपर प्योर न्यूमेरिकल है, जिसमें हमारे पास 3 पेपर आते हैं, कैप 1, कैप 3, कैप 5। ग्रीन ये शो कर रहा है कि इसमें न्यूमेरिकल के साथ थ्योरी का पोर्शन शामिल होता है,
it means we're talking about text and MRFA. And blue shows theoretical plus application, yani ke pure theory. Isme teen paper hai, 4, 7, 8, CAP 4, CAP 7, CAP 8. तो हम पूरे 8 पेपर्स को कैफ लेवल पे है, पीआरसी में 5 छोड़ के कैफ लेवल जाते हैं, कैफ के इन 8 पेपर्स को हम 3 कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। प्योर न्यूमेरिकल जिसमें 1, 3, 5 है, न्यूमेरिकल प्लस थ्योरेटिकल जिसमें 3 और 2, 6 और 2 है, और थ्योरेटिकल प्लस एप्लीकेशन जिसमें 4, 7 और 8। पर आप देखेंगे कि कैफ 5 और कैफ 6 के आगे मैंने एक रिस्ट्रिक्शन का साइन डाला। ये क्यों है, इसके लिए की पॉइंट 1 पढ़ें। कैफ 5 को आप ऑफ नहीं कर सकते जब तक आपका कैफ 1 पास ना हो एज पर आईकैप रीसेंट मीटिंग। और जो बहुत रीसेंट चेंज किया है अपने एग्जाम स्ट्रक्चर में वो यही है कि कैफ 5 अगर आपने देना है तो आपका कम से कम कैफ 1 का पेपर पास होना चाहिए। इसी तरीके से आप कैफ 6 को ऑप्ट नहीं कर सकते जब तक आपका कैफ 3 का पेपर पास ना हुआ। फिर कुछ पेपर्स ऐसे हैं जिस पे किसी भी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शन, कोई रिक्वायरमेंट पास करने की नहीं है पिछला पेपर, और ये वो 3 पेपर हैं जो कि रिलेटिवली सीलॉ टैक्स टॉकिंग अबाउट 2 टैक्स कैप 4 बिलॉ एंड कैप 7 कंपनी लॉ सीलॉ। ये वो पेपर हैं जो कि किसी पे डिपेंड करते हैं, इनके लिए कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, और ये इन 8 में से 3 सबसे आसान पेपर है जिसको आप पास कर सकते हैं। ऑडिट के लिए पहले बच्चों के पास नॉलेज होती थी एफ ए आर 2 की, बट अब बच्चा जब इस प्लान को देखता है और आईकैप के रिस्ट्रिक्शंस को देखता है तो उसको ना चाहते हुए भी ये पेपर पहले पिक करना पड़ रहा है। तो अब बहुत सारे टीचर्स इंक्लूडिंग माई सेल्फ हम एफ ए आर 2 के जो न्यूमेरिकल पेपर्स हैं, जो न्यूमेरिकल कॉन्सेप्ट्स हैं, जिस तरह IS-16 हो गया, IS-38 हो गया, 23 हो गया, IS-8, 10, 37, ये सारी चीजें हम लोग पहले क्लास में न्यूमेरिकली करवाएंगे और फिर इसका ऑडिट रिलेटेड इंपैक्ट बताएंगे ताकि बच्चा एग्जाम हॉल में कंफ्यूज। कभी भी उन पेपर्स को कंबाइन नहीं करना जो कि बैक टू बैक, यानी कि छुट्टी होनी चाहिए। कैफ 5 के साथ कैफ 4 प्लान ना करें, क्योंकि जब आप कैफ 5 देकर आएंगे तो फौरन से कैफ 4 देना पड़ जाएगा। इसी तरह कैफ 4 कैफ 6 से दूर है, कैफ 6 के साथ कैफ 3 ना उठाएं, आप तो खैर उठा ही नहीं सकते। कैफ 3 के साथ कैफ 7 ना उठाएं, 7 के साथ 2 ना उठाएं, और फिर नेक्स्ट वीक में जब आप जाते हैं तो 8 और 1 आते हैं, तो आपने वो पेपर पिक नहीं करने हैं जो कि बिल्कुल साथ साथ हो। अगर आप किसी पेपर में फेल हो गए हैं तो यकीन मानिए अगली अटेम्प्ट में इसको दे दें, ताजा होता है, नेक्स्ट टाइम आपको पता है कि आपने जाके गलतियां की हैं, उनको ओवरकम करके आप पेपर को आसानी पास कर सकते हैं। फिर यहाँ पे एग्जाम शुरू होती है हैंड्स ऑन कोर्सेज की। तो भाई देखें, हैंड्स ऑन कोर्सेज में 2 चीजें हैं, एक पीपीई और एक एमएस ऑफिस, और दोनों वो एरियाज है जो कि आपको किए बगैर फर्म आर्टिकल्स नहीं देगी। तो कोशिश करें इसको बीच वाली अटेम्प्ट में रख के क्लियर कर लें, ना इसको बिल्कुल स्टार्ट में करें ना इसको बिल्कुल एंड में करें। अगर आप मिड ऑफ कैफ में खड़े हुए हैं, 3 पेपर दिए, 2 पास हो गए हैं, तीनों पास हो गए हैं, पहले 3 या पहले 2, तो अब आपको चाहिए कि आप एमएस ऑफिस उठा लें, और कोशिश करें कि एमएस ऑफिस आप ऑनलाइन उठाएं ताकि आप आराम से उसको घर पे रह के तैयार कर सके। पीपी के लिए कॉलेज आना जरूरी है, मस्ट, उसके लिए मदद है, वो आईकैप ने उसको 100% फिजिकल रखा। तो एचओसी फॉरन से पिक कर लेना है, कैफ 5 कैनॉट बी ऑप्टेड बिफोर कैफ 1, कैफ 6 कैनॉट बी ऑप्टेड बिफोर पासिंग कैफ 3। इसी तरह बी लॉ सी लॉ टेक्स्ट पे कोई स्ट्रिक्ट रिक्वायरमेंट नहीं है, किसी पेपर पे डिपेंड नहीं कर रहे। ऑडिट के लिए FAR2 FAR1 दोनों की नॉलेज चाहिए, हम एज अ टीचर आपको ये प्रोवाइड करेंगे। कंबाइन नहीं करने बैक टू बैक पेपर्स, और अगर आप किसी पेपर में फेल हो गए हैं तो कोशिश करें कि फौरन से नेक्स्ट अटेम्प्ट पर उसको दे के खत्म करें साइड पे। होप दैट इज ऑल क्लियर फ्रॉम माय साइड। जी सवालों को मैं एक दफा एंड पे आऊंगा, पहले अपनी बातें पूरी कर लूं ताकि आप तक पहले मेरी बातें पहुंच जाए, फिर मैं आपकी बात नंबर 1 लेके चलूंगा। सर आपको कुछ बातों का आपको ख्याल रखना चाहिए। अगर आप प्योर फिजिकल क्लासेस लेना चाहते हैं किसी भी कॉलेज में जाकर, जब आप फिजिकल क्लास को ढूंढते हैं, चाहे वो हमारा कॉलेज हो चाहे किसी और का हो, व्हाट सो एवर इज द केस, किसी की स्पेसिफिक बात नहीं कर रहा, आपने एक सवाल पूछना है कि सर क्या यहाँ पे 100% डेडिकेटेड पोस्ट बैच अनाउंस हो रहा है? इफ दे से यस, फील फ्री एनरोलमेंट करा दो। कब? जब आपके मार्क्स 42 से कम हो
या आपने वो पेपर बिल्कुल फर्स्ट टाइम टेक करना हो तो आपको डेडिकेटेड बैच चाहिए, और अगर कॉलेज का तरीके चलते हुए बैच भी बैठाएंगे, रोल ओवर कर देंगे, तो फिर उनसे लिखवाएं कि जो चीजें पहले कवर हो चुकी हैं वो हमें कवर करवाई जाएंगी एंड के ऊपर। ये नहीं कहा जाएगा कि आपको हम वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं, ये काम नहीं करते। क्लासेस के स्केड्यूल्स चेंज नहीं होने चाहिए। अगर आपका एक टाइम पीरियड पे सोच चुका है क्लास का, तो आपको उसी क्लास टाइम के अंदर आके ही अटेम्प्ट करना चाहिए। कॉलेज अगर आपको फिजिकल की जगह पे रिकॉर्डेड दे रहा हो, बार बार फोर्स कर रहा हो, तो फिर उनसे ये ना लें, इस पर ओवर रिलाय ना करें। देर शुड बी अ डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप, टेस्टिंग सिस्टम्स अटैच होने चाहिए, गाइडेंस सेशन होने चाहिए, नोट्स आपको मिले, पास सिलेबस की प्रैक्टिस मिले, एग्जाम टेक्निक्स मिले, और आखिरी महीने में देर शुड बी एप्लीकेशन ऑफ फ्री क्रैश कोर्स, ये भी बहुत जरूरी है। तो अगर आप फिजिकल क्लासेस में इंटरेस्टेड हैं तो काइंडली मेक श्योर दीज थिंग्स आर प्रेजेंट, क्योंकि अब दौर है सोशल मीडिया का, आपको कोई जान के धोखा नहीं दे सकता। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें, ये भी आपने चेक करना है, अपने पास लेके देखना है कि किसी भी तरीके से आप उसको मिस गाइड ना हो। देन अगर आप ले रहे हैं लाइव क्लासेस, अभी लाइव क्लासेस कौन सी होती हैं, ये फिजिकल क्लास की ऑनलाइन रिकॉर्डिंग लाइव नहीं होती, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, वो ऑनलाइन होती है। लाइव मींस वो क्लास जैसे आज हम कर रहे हैं, वेबिनार पे हो, जूम पे हो, गोटू मीटिंग पे हो, ये होती है लाइव क्लासेस। तो देयर शुड बी 100% डेली इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस विद अ प्रॉपर टाइम स्लैब, जिसमें सिलेबस पूरा कवर होना चाहिए, 100% रिकॉर्डिंग आपको उसकी मिल रही हो, क्लासरूम का ग्रुप हो, टेस्ट सेशन हो, बाकी सारी बातें जो कि फिजिकल वाली है वो आपको मिलनी चाहिए इसके अंदर। तो अगर आपका मूड है फॉर टेकिंग लाइव क्लासेस, तो मेक श्योर ये सारी फैसिलिटीज आपको वो इंस्टीट्यूट, वो इदारा दे रहा हो। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें, ताकि कल को अगर आप किसी भी जगह पे जाएं फॉर एनरोलमेंट इन लाइव क्लासेस, तो आपको पता हो कि आपको कम से कम ये सारी चीजें मिलनी चाहिए। सर अगर आप ले स्क्रीनशॉट ले लें, लाइव का भी ले स्क्रीनशॉट, लाइव का स्क्रीनशॉट लेके मुझे यस की आवाज दीजिएगा प्लीज, यस लिख के बताइएगा अगर आप लाइव का स्क्रीनशॉट ले लिया है तो। ठीक है, और इसके साथ फिजिकल का भी ले लें। फिजिकल क्लासेस अगर आप ज्वाइन कर रहे हैं तो उसमें क्या क्या चीजें आपको मिलनी चाहिए, काइंडली इसका भी एक स्क्रीनशॉट लें। ये वो बातें हैं जो कि मैं आपको बता रहा हूं, ताकि आप बीइंग अ कस्टमर, बीइंग अ बायर अवेयर रहें कि आपके साथ कोई धोखा ना करे। सर अगर आपकी कोशिश है कि आपने सिर्फ रिकॉर्डेड पे जाना है, तो फिर दे शुड बी कस्टमाइज्ड क्लासेस, मेक श्योर कि चलती हुई क्लास की रिकॉर्डिंग ना ले, क्योंकि वो पूरे घंटे की जब आप रिकॉर्डिंग सिर्फ लेते हैं ना, तो वो मतलब वो सिर्फ आपका टाइम वेस्ट हो रहा होता है, वो आपको कोई वैल्यू ऐड करके नहीं दे रही होती चीज, और ना ही कोई कोर्स प्लान होता है, कोई सेशन होते हैं। तो मेक श्योर ऐसी रिकॉर्डेड हो जो कि छोटी वीडियो हो, स्क्रिप्टेड हो, कस्टमाइज हो, जिसके आपको एक कोर्स कवरेज प्लान साथ मिले, लाइव सेशन हो रहे हो, सेल्फ पेस्ड लर्निंग हो रही हो, व्हाट्सएप ग्रुप बना हो, वेबसाइट अच्छी हो, एलएमएस अच्छा हो, ताकि आप अपनी स्टडी को साथ साथ मॉनिटर भी कर सके। तो इफ यू आर इंटरेस्टेड इन टेकिंग द रिकॉर्डेड क्लासेस, तो आपको कुछ इस तरह से चीजों को देखना चाहिए। फिर हमने पहले बात की, अगर आपके मार्क्स 42 से ऊपर है तो आपको क्लासेस की जरूरत नहीं है, यू शुड गो फॉर टेस्ट सेशन। और टेस्ट सेशन क्या है कि आपको मिले व्हाट्सएप ग्रुप, कम से कम 14 टेस्ट होने चाहिए, क्योंकि जितने हमारे पास वीक स्पेंडिंग आ रहे हैं, हर वीक में कोई ना कोई टेस्ट होना चाहिए। फिर टेस्ट की डिस्कशन होनी चाहिए, स्क्रिप्टेड वीडियोस मिलनी चाहिए, एक्सपीरियंस टीम हो, अब उस टीम में देयर कैन बी सीए फाइनलिस्ट, देयर कैन बी एसीएस, वेबसाइट अच्छी मैनेज होती हो, असेसमेंट सारी अवेलेबल हो, और आप जब भी उसको ऑफ करना चाहें, आपके पास एक फ्री विल हो, आप कभी भी ऑफ करके उसको अटेम्प्ट कर सकें। तो सर दीज वर द थिंग्स, होपफुली आपको फायदा हुआ होगा, आपको इस चीज से कुछ चीजें आपने सीखी भी होंगी, और होपफुली आपको अब पता चल चुका है कि आपके क्या क्या प्रोटोकॉल होने चाहिए। रिजल्ट आ गया, बुरा आ गया, फेल हो गया, ठीक है, लाइफ है, ऐसा होगा, मगर इसको लेके घबराना नहीं है, इसको लेके आपने कभी भी घबराना नहीं है। मेक श्योर कि आपने सारी की सारी बातें एड्रेस करनी है,
एंड मेक श्योर कि आपने सारी चीजों को साथ साथ कवर करना है। मेक श्योर कि जो गलतियां इस दफा हो गई हैं वो नेक्स्ट टाइम रिपीट ना हो, और अगर आपकी अटेम्प्ट ही नेक्स्ट टाइम है तो मेक श्योर कि जो आपके बड़े गलतियां कर रहे हैं आपने वो गलतियां दोबारा से और नहीं करनी। तो सर मैं यहाँ से ऑनवर्ड्स आपके सवाल जवाब ले रहा हूँ, मेरे एंड से इतनी बातें थी, 6:11 से मैं सवाल जवाब ले रहा हूँ। अब देखते हैं जो भी सवाल होंगे मैं वन बाय वन नाम लेके आंसर करूंगा ताकि आपको पता चल जाए कि आपके सवाल का आंसर हो गया। जी मायसा महमूद कहती हैं, सर समवन सेड दैट ही गिव्स हिज 90% पेपर बट ही फेल, इज इट पॉसिबल? देखे 100% देके भी बच्चा फेल हो जाता है। पेपर में जाके लिखना और पेपर में रिक्वायरमेंट के मुताबिक लिखना ये दो डिफरेंट बात है। सवाल कहता है डिस्कस करें और आप डिस्कस नहीं कर रहे हैं, आप बुलेट पॉइंट्स का हाल। सवाल कहता है एनालाइज करें, आप डिस्कस कर रहे हैं। तो क्वेश्चनिंग वर्ब भी साथ लेके चलना चाहिए। जब बच्चा पेपर करके आता है हमेशा याद लिखेगा उसके मुताबिक, तो वो अगर मट्टी भी होगा ना उसने कहना ये सोना है। तो कभी भी अपने दिमाग के लिए सुन ली, अपने दिल के लिए सुन ली, जो करके आए ना अपनी जमीर के सुने कि क्या आपका जमीर मुतमिन है उस चीज से या नहीं है। तो अगर 90% तक करके और वो फेल हो रहा है इट मीन्स कि वो लाजमी क्वेश्चन ब्लड मार के आया है, क्यों पास 50 पे होना। और अगर आपके मार्क्स 30s में है या 40s में है, लेट्स से 40s में है, तो सर आप 10 नंबर से फेल नहीं हुए, आप 60 नंबर से फेल हुए। 30s में मार्क्स है ना, आप 70 नंबर से फेल हैं। आप उस 70 मार्क्स में से 20 नंबर हासिल नहीं कर पाए क्योंकि आपको 50 तक गए थे। तो मायजा होपफुली आपको बात समझ आ गई होगी। असद अली कह रहे हैं सर ऑर्डर में क्या चेंजेस आएंगे? जी असद भाई कह रहे हैं सर ऑर्डर में क्या चेंजेस आएंगे? सर दो चेंजेस हैं, ISA 220 और ISA 315। इसके ऊपर वीडियोस भी रिकॉर्ड मैंने कर दी हुई हैं, तो अगर आप सेशन की बात बताएं व्हाट्सएप कर दें तो मैं आपको वो लिंक वगैरह फॉरवर्ड कर दूंगा। जी आगे चलते हैं, हम ऑनवर्ड आंसर कर रहे हैं बच्चों के। और आपने किसके साथ किया मुकाबला, उसने किस तरह किया है, से खेल के अफगानिस्तान से खेल के, और आप खुद को समझ रहे हैं 30 मार्क्स आप वाले तो नहीं, आप कब जीत रहे हैं 30 मार्क्स है ही। आपको अगर वर्ल्ड आपको उस वर्ल्ड बड़ी टीमों के साथ मैचेस खेलने चाहिए, अपनी हार को से पहले अपनी हार को करना, टीम स्ट्रांग होनी चाहिए। आपको जर्सी के अंदर इसी तरीके से हमारे चाहिए टीम आने तमाम चीजों के बारे में पता होने चाहिए। एग्जाम और एक वो नहीं चल वो फ्री में हो रहे होते हैं। पढ़ा है लास्ट टाइम फिजिकल टेस्ट सेशन में हमने शायद 1400+ मॉक्स लिए थे बच्चों, कैन यू इमेजिन दैट। सर मैंने बीलो का पेपर 2 दफा दिया है लेकिन मोनिसा है, सर मैंने बीलो का पेपर 2 दफा दिया है लेकिन अभी फिर फेल हो गया 44 पे। मेरी इस दफा काफी अच्छी प्रिपरेशन थी लेकिन आई डोंट नो क्या वजह बनी फेलियर की। सर व्हाट शुड आई डू? 44 पे फेल हुआ ना प्यारे बच्चे, अगर 44 पे फेल हुआ इसका मतलब यह है बहन के 44 मीन्स के आप बहुत आस पास है, एंड देन दिस शोज के आप 56 मार्क्स से फेल हो गए। इसका मतलब है कि 56 में से आप 6 नंबर ग्रैब नहीं कर पाए, तो भाई आपकी राइटिंग में मसला है, आपकी प्रैक्टिस में मसला है, कॉन्सेप्ट में मसला भी मिल रहा है, मगर जब आपकी राइटिंग अच्छी होने शुरू हो जाएगी तो आपके कॉन्सेप्ट भी ऑटोमेटिकली बिल्डअप होना शुरू हो जाएंगे। तो कोशिश करके आप टेस्ट सेशन ज्वाइन करें और वहां अपने खुद को एक्सेल करें, साथ साथ रिवाइज करते जाएं, साथ साथ टेस्ट सेशन दें, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे वो फिजिकल हो, ताकि आपकी जो तैयारी है वो भी साथ साथ अच्छी होती जाए। अभी तारीख Sir, when I passed AFC, new scheme was announced. I have not passed any paper of CAF. Now I use my 5 attempts and 3 papers are left audit cost MFA. My friend told me I cannot attempt it in 1 attempt due to restriction. Can I? आप नहीं दे सकते. Cost MFA कठा नहीं दिया जा सकता. Cost pass करेंगे फिर MFA में जाएं. Next. मोहम्मद उमर कुछ कहना चाह रहे हैं. सर मैंने बीला और टैक्स पास किया है और FR1 फेल है, शुड आई ऑप्ट ऑडिट? नहीं, आपने अगर बीला टैक्स पास कर ली है तो आपको चाहिए कि आप सीरो पकड़े,
सीए में पकड़े और साथ एफएआर वन करें, ऑडिट अभी बहुत आगे की तरफ खड़ा हुआ है, ऑडिट को और एमएफए को सबसे एंड पे रखें। सर इफ आई हैव पीसीएसई सर्टिफिकेट एंड हैव आल्सो पास डब्ल्यूएसटी तो क्या मुझे पीपी करने की जरूरत है? ये पीपी की टीम बेहतर बता सकती है, इसके लिए आपने मुझे सेशन एंड पे बताना है, मैं आपको नंबर फॉरवर्ड करूंगा, उस नंबर पर आता करके आप पीपी की टीम से पूछ सकते हैं कि इसका क्या प्रोटोकॉल। अब्दुल अजीज अली, सर सीलॉ सेकंड अटेम्प्ट में फेल हो गया, सीलॉ की क्लासेस लेनी चाहिए? If I have only taken remedial lectures from YouTube, जी बिल्कुल, अगर आपने लास्ट टाइम पूरी थॉरो क्लासेस नहीं ली है, सिर्फ खुद पे रिलाई की है, YouTube पे रिलाई की है, तो आपको लेनी चाहिए। अरिशा चौधरी, सर FR1 पहले भी पढ़ा था, रिवाइज कर रही हूँ, मैं FR1 ऑडिट पिक कर लूँ एक साथ या CMA स्टैंड में? देखें FR1 या तो पहले पास कर लें फिर एंड टूवर्ड्स ऑडिट, क्योंकि FR1 के साथ ऑडिट कभी भी आपको ऑडिट की ना तो ग्रिप दे पाएगा ना समझ आ पाएगी, तो ऑडिट कम से कम वो बच्चा पिक करे जो कि एफ आर वन पास कर चुका हो, इसको बिल्कुल शुरू में करने की जरूरत नहीं है, ये कोई आपको फायदा नहीं देगा। ऑडिट ऐसा पेपर है जो कि एफ आर वन एफ आर टू दोनों पे डिपेंड करता है, और ये कहना गलत है कि डिपेंड नहीं करता, साबित कर दे मुझे कि कोई सवाल उस पेपर में ऐसा हो जो कि एफ आर वन एफ आर टू से ताल्लुक ना रखता हो रिपोर्ट का, तो एफ आर वन का पेपर पास करें फिर जाके पिक करें ऑडिट, बिल्कुल स्टार्ट में पिक करने की जरूरत अरीशा आपको नहीं है। जी हारून अली, सर आर वन में सेकेंड अटेम्प्ट लगी है 40 अब 44 वे प्रैक्टिस, आर वन का पेपर तगड़ी प्रैक्टिस मांगता है, मुझे पता है कुछ स्टूडेंट्स बच्चों के वीक होते हैं, और मजे की बात बताऊँ आपको, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि गिनती का सवाल करके ना बड़े खुश होते हैं कि हाँ मुझे ये सवाल भी आता है, ये स्टैंडर्ड भी कर लिया है, आग लगा दूंगा, ये कर दूंगा, क्यों आसान सवाल सॉल्व कर रहे होते हैं, तो बेंचमार्क सवाल ढूंढे, ढूंढे वो सवाल जो कि मुश्किल है, ढूंढे वो सवाल जो कि मिक्सिंग ऑफ स्टैंडर्ड से बन के आए हैं, उन पे अपने हाथ साफ करें, आईकैट के रिसेंट 5 साल पेपर पकड़ के रगड़ डालें उनको, तब मुझे आपने बताना है कि वो पेपर आपका कैसा होगा। सादिया बदूल, सर मैंने इंशाल्लाह ये क्वालिफाइंग अटेम्प्ट होंगे तो पीपी में एग्जाम्स के बाद, नहीं क्वालिफाइंग अटेम्प्ट है तो साथ साथ कर लें, एग्जाम्स के बाद करेंगे तो आप 3 महीने जाया कर रही होंगी, और ये वो टाइम होता है जब आपको फॉर्म ढूंढनी होती है, और कोई फर्क आपको उस वक्त तक नहीं पकड़ेगी जब तक आपका पीपी क्लियर नहीं होगा, पिछले क्वालिफाइंग अटेम्प्ट है, पीपी को साथ साथ करते ना आपको ये ज्यादा नुकसान नहीं देगी। मोहम्मद उमैर कुछ कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, सवाल बहुत ज्यादा है, मोहम्मद उमैर कुछ कह रहे हैं, मोहम्मद उमैर जी कहते हैं सर समटाइम्स ऐसा होता है कि हम वो सारा चैप्टर याद करते हैं और टेस्ट भी देते हैं, बट ऐसा लगता है जैसे याद ही नहीं है, याद ही नहीं किया जब तक रिवाइज ना करें, इसका सोल्यूशन सर लिखें, अगर आप थ्योरी के पेपर की बात कर रहे हैं ना तो जो कॉन्सेप्ट किताब में है उसको उठा के अपने रजिस्टर पर लेकर आए और अपने लिखे हुए से याद करें, यकीन मानिए इससे अच्छा रिवीजन का तरीका और कोई नहीं होगा। मोशन तारिक, सर कैफ 3 कैफ 5 कैफ 7 अपने पेयर हो सकता है? आपने कहा कैफ 3 कैफ 5 कैफ 7 भी हो सकता है, मगर कोशिश करें कि कैफ 5 या 3 में से कोई एक रख लें अगर जिंदगी आसान रखनी है। मोहम्मद जमील, सर आर वन और सीएमए के साथ ऑडिट रख लूं या सीलॉ? आर वन सीएमए के साथ सीलॉ, भाई याद रखें मेरी बात, आर वन पास करेंगे फिर ऑडिट बन जाइएगा, आर वन के साथ ऑडिट पिक नहीं करें, बस ये बात याद रखें सबके लिए। सर मैं रिसेंट अटेम्प्ट में, सईद अली हदर, सर मैं रिसेंट अटेम्प्ट में ग्रुप ए पूरा उठाया था और सारे फेल हो गए, अभी मैं फिजिकल सीलॉ पढ़ रहा, अब कौन से पेपर उठाऊं? आपने ग्रुप ए में पूरा उठाया था, सारे फेल हो गए, सीलॉ के साथ साथ बीलॉ पकड़े, बीलॉ एफ आर वन और टेक्स, अगर आप 4 में इंटरेस्टेड हैं, या अगर 3 करने हैं तो फिर आप सीलॉ बीलॉ और टेक्स कर लें। मोहम्मद जुनेद मुस्तफा वाया वाया पूछ रहे हैं, सर मेरे 2 पेपर्स फेल हुए हैं टैक्स एंड बीलॉ, केस की रीजन सर मेरे पास टाइम नहीं था और घर बैठ कर यूट्यूब से प्रिपरेशन कर रहा था, मगर अब मैंने टैक्स एफएमआर सीएम में कैरी किए हुए हैं और मैं चाह, देखें एक सबसे बड़ी मिसकंसेप्शन जो कि आपके सवाल से साफ साफ जाहिर हो रही है मैं भाई, वो ये है कि आप लोग ऐसा क्यों समझते हैं कि अगर लास्ट टाइम आप लोगों ने अंडर परफॉर्म किया है तो नेक्स्ट टाइम आप लोग उससे डबल अच्छा कर सकते हैं, भाई ऐसा नहीं होता, आप इंसान है, यू हैव सम इनहेरेंट लिमिटेशंस, अगर लास्ट टाइम आपका रिजल्ट बुरा आया है तो आप कुछ दिनों में या कुछ घंटों में सुपरमैन नहीं बन गए, यू आर नॉट टोनी स्टार्क, यू आर नॉट एनी एवेंजर कि भाई लास्ट टाइम मैंने अंडर परफॉर्म किया था, इस दफा मेरे पास सुपर सोल्जर का ताकत आ गई है और मैंने जो है आग लगा देनी है, भाई उससे सीखें,
लास्ट टाइम 3 देके 3 फेल हुए, अब 4 ना फिर करे, 5 ना फिर करे, कोई फायदा नहीं होगा। अगर 3 देके 3 फेल किए हैं तो इस बार 2 दें, 1 दे दें, एटलीस्ट पास तो करें, अपने आप को ट्रैक को तो लेकर आए। असद अली सर, मेरा 41 पर ऑर्डर रुका है, तो मैं शुरू से क्लासेस लूं कि ना लूं, ये आपके पे डिपेंड करता है, आपकी प्रिपरेशन कितनी थी, कितनी अच्छी थी। अगर 41 पे रुका है तो कोशिश करें कि आप क्लासेस की तरफ आए, मगर टेस्टिंग को साथ साथ कैरी ऑन करें। सर, FLR1 बी लॉ टेक्स और सी लॉ कैसा कॉम्बिनेशन है? अच्छा है, मगर अगर आप मैनेज कर पाए तो। सर, मैंने सी एम ए लास्ट अटेम्प्ट नहीं दिया था, हमजा हमजा कह रहे हैं। सर, मैंने सी एम ए लास्ट अटेम्प्ट नहीं दिया था, फुल पढ़ा हुआ था, अगेन एनरोलमेंट करवाई, सी एम ए प्लस FLR2 कर रहा था, सी लॉ बिल ऑफ 47 पे फेल हुआ, क्या 3 करूँ क्या 2 करूँ? से सवाल खुद पूछे, मेरा कहता है आपको 2 की तरफ जाना चाहिए, मगर 47 अगर डी लॉ में आए हैं तो दैट कैन बी 3। तो हफ्जा भाई, 3 पेपर कैन बी अ गुड गेम, 3 पेपर कैन बी अ गुड गेम। अच्छा जी, नेक्स्ट आबिद अली राफे कुछ कहना चाह रहे हैं हमें जी। सर, मैंने प्रैक्टिस भी बहुत की थी, बी लॉ की 47 मार्क्स आए, मेरे जबकि मेरे टीचर्स ने जो पेपर रिव्यू दिया था उससे भी सब मैच हो रहा था मेरा, और मैं आपको कॉन्फिडेंट, लेकिन 47 इसके बाद बहुत करीब होके फेल हुए हैं, शायद कोई गलत सवाल आपसे सही मैनेज नहीं हो पाया, शायद एमसीक्यू से आप अंडर परफॉर्म कर लिए, कोई मसला नहीं है, टेस्ट सेशन इज योर अल्टीमेट ऑप्शन, वो दें और अपने साथ जो मोटिवेटेड बच्चे हैं उनको रखें, आप चैलेंजेस करें, मॉक्स दें, मिड्स दें, क्लासेस में जो है वो जो टेस्ट हो रहे हैं वो लेके सॉल्व करें, अपने आप को चैलेंज करते हैं ना, यकीन मानिए पेपर पास हो जाएगा। एहतशाम भाई, सर मैंने इस बार FLR2 3 बार रिवाइज किया था, पेपर अच्छा हुआ था, मगर रिजल्ट अनएक्सपेक्टेड आया 45 पर रुका FLR2। सर, मुझे अब स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, प्लीज गाइड, बहुत डिप्रेस्ड हूँ मैं। एहतशाम भाई, सीधी सी बात है, 45 पे फेल हुआ ना टेस्ट सेशन, चाहे 3 दफा रिवाइज किया हो, 2 दफा रिवाइज किया हो, क्वालिटी का देखें एक बात और समझें, क्वांटिटी ओवर क्वालिटी में ना, क्वालिटी शुड बी देयर। अगर आप 1 दफा ही रिवाइज करें और अच्छी क्वालिटी का कर लें तो आपको 3 दफा वो मेहनत करने की जरूरत नहीं, तो क्वालिटी के साथ जाए। बच्चे क्या करते हैं, 15 सवाल इस स्टैंडर्ड के, 25 सवाल इस स्टैंडर्ड के, भाई 3 सवाल अच्छे वाले कर, 3 सवाल अच्छे वाले एज कम्पेयर टू 15 सवाल आसान, तो क्वांटिटी नहीं क्वालिटी। सर, मेरा R1 हारून अली, सर मेरा R1 R2 सी लो एम एफ ए ऑडिट रहता है, पेपर बता दें, R1 सी लो दो दें, उसके बाद R2 MFA ऑडिट, अगर आप 3 देने तो R1 सी लो और MFA ऑडिट के साथ R1 पिक नहीं करना। तैयब हुसैन, सर ग्रुप एक सारे पेपर उठा लिए, नहीं सर ग्रुप एक सारे पेपर उठा लें या R1 टैक्स बी लो दें? 3 आइडियल पेपर का साइज 3 होता है, दैट कैन बी टेक्स्ट बिलो और आर। अच्छा जी, असल सर ऑटम 23 के लेक्चर से नफ होंगे तो पास पर जी होंगे। इकराम अली सर, मेरी 2 अटेम्प्ट्स से पेपर एक भी पास नहीं हो रहा, अब लॉ में 45, टेक्स्ट में 40, FLR1 में 25, बट सर मैंने मेहनत की थी, तो सर अब क्या करना चाहिए? सीए कॉन्टिनेंट, देखिए एक फेलियर से आप कह रहे हैं सर मैं सीए छोड़ दूं, तो भाई फिर सीए में करने गए थे। अगर आप एक फेलियर नहीं बर्दाश्त कर पा रहे हैं तो प्रोफेशनल लाइफ में, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस में ये तो मसला होता ही होता है, तो इस चीज को आपको ओवरकम करना पड़ेगा। दोबारा से दें, फ्रेश माइंडसेट के साथ दें, जो हो गया पीछे छोड़ दें, भूल जाएं। हाँ, जो पॉजिटिव्स है वो आगे लेकर आए, नेगेटिव्स को छोड़ दें, यकीन मानिए चीजें बहुत अच्छी और बैलेंस्ड वे में चलेंगी, और आप अच्छे से उसको तैयार करके पास भी कर सकते हैं। ऑलवेज दे शुड ऑलवेज बी पॉजिटिव इन योर लाइफ। जी मोनिशा फिर से आ गई हैं, सर क्या टेस्ट सेशन ऑफर कर रहे हैं आप लोग? इफ यस तो शेयर कर दें डिटेल्स। जी बिल्कुल, आप रابطہ कर लीजिएगा मैनेजमेंट से, वो आपसे शेयर कर लेगी प्लान। सर अगर ग्रुप ए लेते हैं तो मैनेज इजीली हो जाएगा कि हो जाएगा? हाफिज हुजैफा सर, एग्जाम टाइम में मैनेज नहीं हुआ, सिर्फ 73 मार्क्स का पेपर किया और टाइम खत्म हो गया बिकॉज ऑफ लैक ऑफ प्रैक्टिस। भाई प्रैक्टिस नहीं थी तभी 73 मार्क्स तक गए ना, 40 आपने ले लिए, यानी कि अदर वर्ड 73 में से 40 इज योर पास, आप 50 से ऊपर है, तो अगर आपने में प्रैक्टिस अच्छी की होती तो आप सही से टॉप कर सकते हैं, तो इट मींस कि आपको ऑटोमेटिकली पता चल गया कि आपकी वीकनेस कहाँ पे।
सर मैं एक एक बच्चे का आंसर कर रहा हूँ, तो अगर आपका सवाल आपने डाल दिया है तो सुन के जाइएगा। ये ना कि आप सवाल डाल दो और फुल चले जाए कि सर वहां तक पहुंचे नहीं, मैं आज तक करके जा रहा हूँ, बहुत सवाल है। मैं सर एचओसी कब ऑफ करना चाहिए, मैंने आपको बता दिया मिड ऑफ योर कैप। अब्दुल राव शाहिद सर, मैंने इस अटेम्प्ट में एफ आई आर 2 MFA 0 दिया था, अभी ऑडिट एन एफ आई आर 1। जी देखें, एफ आई आर 2 MFA 0 दिया था, अभी ऑडिट एंड एफ आई आर 1 पे किया है। एफ आई आर 2 भाई दे चुके हैं और अब याद आया एफ आई आर 1 भी पे करना। पता नहीं अब्दुल रऊफ भाई आप किस डायमेंशन से आए हैं, मगर दिस इज टोटली रॉन्ग, टोटली रॉन्ग। जरा रीअसेस करें आप कहना क्या क्या चाहते हैं, शायद आपने लिखा गलत है। निशान अहमद कम्बो सर, मेरा अभी ऑडिट और एमएफए रह गया, मैंने सर से पढ़ा था और सर मेरे 10 लेक्चर पीछे थे और टेस्ट नहीं दे पाया था जिसकी वजह से, तो अब बताएं कंटिन्यू करूं या नया बैच ज्वाइन करूं। कोशिश करके देखें, अगर आप पीछे से कवर कर पाते हैं तो वही अच्छा है, और आपको लग रहा है कि आप कवर नहीं कर पाएंगे और आपको लगता है कि आप वो पाइल अप होता चला जाएगा तो फिर पूछ लें। सर सिर्फ अगर टीचर की एक्सेस चाहिए तो हम उनसे सिर्फ क्वेश्चन पूछ सकते हैं प्रॉब्लम वाइड, इज इट पॉसिबल? मैं तो हमेशा से वॉलंटियर करता हूँ खुद को कैप 4 कैप 7 कैप 8 के लिए, तो अगर इन तीन पेपर्स के लिए है तो स्क्रीन पे नीचे नंबर आ रहा है उसको नोट कर लें और मेरे से पूछ सकते हैं। अब्दुल राउफ, अब्दुल राउफ सर मैंने बी लॉ और F1 दिया था, F1 यानी कि R1 रह गया है, तो क्या मैं CA में टेक्स F1 और C लॉ दे दूं? जी दे दें, C लॉ के साथ अगर 4 पेपर बन रहे हैं तो कोई मसले वाली बात नहीं। मोनिशा फिर से आ गई है, सर मैंने बी लॉ और टेक्स F1 पहले दिया हुआ है लेकिन पास नहीं हुआ, क्या मैं इस दफा रिटर्न? जी दे दें। कुछ सवाल आपको मैंने रिपीट भी किया, मैं बार बार उनका फायदा नहीं है तो मैं थोड़ा सा स्किप कर रहा हूँ क्योंकि मुझे सवाल रिपीट आप लोगों ने पूछे मैं ना, तो अब उसको हमने माइनस कर दिया है। नाउ लेट्स सी कि आपके जो सवाल हमारे पास बचते हैं, बहुत सवाल है सर। FA1 टैक्स सीए में 3 न्यूमेरिकल सब्जेक्ट्स एक साथ पास होते हैं? जी बिल्कुल होते हैं। सर मुझे लॉ के पेपर सॉल्व कैसे करना है कभी समझ नहीं आता, हर बार जिया भाई आप कह रहे हैं सर लॉ के पेपर सॉल्व करने का समझ नहीं आता, काइंडली मुझे व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिएगा, आई सेंड यू अ वीडियो। हर वो बच्चा जिसको बी लॉ का पेपर ऑफ करने में मुश्किल हो रही है, सी लॉ का पेपर ऑफ करने में मुश्किल हो रही है और पेपर ऑफ करने में मुश्किल हो रही है, एक मैसेज ड्रॉप कर दें, आई गिव यू अ वीडियो, देखिएगा जिंदगी आसान हो जाएगी। सर चार अबादुर रहमान सर, 4 पेपर्स के साथ एमएस कर सकता है? जी कर सकते हैं। वासिफ अल्लाह सर, अभी मैंने सीएमए R2 और सी लॉ दिया था, सिर्फ सीएमए पास हो गया, अभी मेरा ग्रुप ए क्लियर हो गया है, अभी क्या करूं? अभी आप ग्रुप बी में जाए, और ग्रुप बी में अगर आप ग्रुप ए क्लियर हो गया है तो आपको चाहिए कि आप R2 सी लॉ के साथ MFA पिक कर लें, ये MFA या ऑडिट से कोई भी पिक कर लें, 4 समझ आपने 4 कर लें क्योंकि 4 सी लॉ के साथ इजी मैनेजेबल। सानिया जावेद सर, आई पास बी लॉ, सजेस्ट 3 सब्जेक्ट्स प्लीज। अगर तो ग्रुप ए सारा ओपन है तो ग्रुप ए के 3, और अगर सी लॉ ऐड करना चाहते हो तो सी लॉ ऐड कर सकते हो। जो लीव कर चुके हैं मैं उनका सवाल नहीं पढ़ा। खालिद जास वन सर, कैफ 1 2 3 तीनों रुक गए, कैफ तो भाई तीनों की दोबारा भेज। महम महम कह रहे हैं सर, आई फेल्ड FA1 गॉट 43 ड्यू टू लैक ऑफ टाइम मैनेजमेंट एंड प्रैक्टिस पास टेक्स्ट, शुड आई गो विद 3 4 सब्जेक्ट्स एंड व्हिच शुड आई चूज? FA1 आपका फेल हो गया तो FA1 कॉस्ट पर बी लॉ, अगर बी लॉ पास नहीं तो 3 पेपर सफिशियंट है, चौथे की शरीर ख्वाहिश है तो सी लॉ ऐड कर लीजिएगा। मैम खालिद जा सर, मेरा कैफ 2 3 4 7 एंड 40 पे रुका, बताएं यही उठाऊं यही उठा लें? अली हमजा सर, मैंने कैफ 1 कैफ 2 कैफ 4 दिया था, तीनों फेल हो गए, अब मैं कैफ 3 साथ पे कर लूं और सी लॉ भी पे कर लूं? भाई ये खुदा का नाम है अली हमजा भाई, क्या कर रहे हैं? 3 आप फेल करके आए हैं, 2 आप मजीद पे करने की कोशिश कर रहे हैं, भाई जान लेनी है खुद की, तो जो फेल हुए वही करें। उमैर फरीद सर, सीएम में FA1 बी लॉ सी लॉ हो सकते हैं? FA1 फ्रेश है, बाकी अटेम्प्ट किए हुए हैं। जी आपके किस में हो सकते हैं क्योंकि आपने पहले अटेम्प्ट किए हुए हैं। जुनैद जमीन सर, MFA 43 पर रह गया, मेरी सेल्फ प्रैक्टिस कम थी,
इन ऑल्सो आई वॉज ऑल्सो नॉट कॉन्फिडेंट इन ग्रामिंग पार्ट शुड आई ऑफर सेल्फ स्टडी नहीं अगर आपका पहले मसला आया है तो आपको सेल्फ स्टडी नहीं करनी चाहिए आपको क्लासेस के साथ साथ टेस्टिंग पे जाना चाहिए ताकि आपका कॉन्फिडेंस बहाल हो सके जी मोहम्मद हसन सर मेरा एफआईआर 2 में 40 का सी लॉ में 43 है सर मैं अभी ऑडिट कर रहा हूँ सर मेरा सी लॉ का अगर सी एन नोट्स का टेस्ट हूँ तो एफआईआर 2 जी हो सकता है मैनेज राव अब्दुल्ला सर मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट दी थी बी लॉ टेक्स पास हो गया है एंड R1 फेल हो गया 42 पे नेक्स्ट कॉम्बिनेशन बता दें बी लॉ आपका पास है टेक्स आपका पास है R1 रह गया है तो R1 सी लॉ और सी सर ये अली है सर पेपर में रिक्वायरमेंट समझ नहीं आती ओवरकम कैसे करूं मुझे आपने एक व्हाट्सएप मैसेज करना है आई विल सेंड यू अ कंप्लीट प्लेलिस्ट के रिक्वायरमेंट्स के लिए आपको क्या क्या कैसे कैसे करना चाहिए असद अली भाई का एक ऑफ रॉक से मैसेज है सर मेरा ऑलरेडी 7 दफा रुक चुका है असद अली भाई आप मीटिंग कर रहे हैं मेरे साथ जल्दी से आप अगर लाहौर में है तो कल आ जाए अच्छा सर आप लोग सुन लें कल हम लोग 1-to-1 सेशन भी कर रहे हैं बच्चों के साथ यानी कि फिजिकल सेशन है जिस पे 1-to-1 बात होगी तमाम सब्जेक्ट्स के तमाम टीचर्स एक छत के नीचे अवेलेबल होंगे 32 ऑरेंज एंड ब्लॉक न्यू गार्डन टाउन लॉ आई रिपीट 32 ऑरेंज एंड ब्लॉक न्यू गार्डन टाउन लाहौर तो आप वहां पर आए और आके बात करें असद भाई चूंकि आप कराची से हैं तो आप मेरे से सीए नोट्स के ऊपर या सीए मैनेजर को एक बार रब्ता कर लें तो वहां से जब आपके सफर पर लेकर चलते हैं और आपको दोनों लेटर पास करवाते हैं सर R1 पहले दिया है अब ऑडिट और हमें फिर उठा लूँ जी उठा लूँ R1 दिया है पास कर आप उठा सकते हैं अगर नहीं तो पिंडल उठाएगा मोहम्मद हसन सर मेरा 20 WCS का पेपर रहता है और वो काइंडली गाइड कर दे मेरी कैफ की फर्स्ट अटेम्प्ट है और एफआईआर 1 और बी लॉ जब आपका PRC क्लियर नहीं हुआ तो फिर आप कैफ में कैसे आओगे हसन भाई क्या कुछ डिस्टेंस कर दिया आपने या अगर ये अलाउ है तो सिर्फ FR1 बी लॉ आगे ना चाहिए टैक्स ऐड कर दो बस मगर मेरा नहीं ख्याल कि आप पहले कर सकते हैं सर R1 पहले पढ़ा है वॉलेट और MFU उठा लूँ पहले पढ़ा है पास अगर हो गया फिर अदरवाइज अहमद रजा सर मुझे R1 में काफी प्रॉब्लम आ रही है थर्ड फेलियर है इन अ रो काइंडली एडवाइस मी हाउ टू मैनेज FR1 टाइम मैनेजमेंट का काफी इशू आ रहा है रियली डिप्रेस्ड नाउ अहमद भाई प्रैक्टिस टाइम मैनेजमेंट का अगर मसला आ रहा है तो ये प्रैक्टिस ही है जो कि आपका ये टाइम मैनेजमेंट का जो मसला है वो कवर कर सकती है तो एक अच्छी प्रैक्टिस जब तक आप नहीं करेंगे ये मसला टाइम मैनेजमेंट का आता है जी यहाँ तक जो सवाल थे मैं देख रहा हूँ सवाल ना रिपीट हो रहे हैं आप लोगों ने भी चलाकी की है कि आप लोगों ने फौरी दस्ती मैसेजेस को सेंड है और बहुत सारे मैसेजेस मेरे पास उस तरीके से आ रहे हैं जो कि अगर पता पूछ के भाग गया है या वो एक जैसे ही तो मैं उनको दोबारा से आंसर नहीं कर रहा जो तो मोर लेस रिपीट हो रहे हैं रिपीट करने का फायदा जी मुझे बताइए इफ यू हैव एनी अदर क्वेश्चन यहाँ तक तो मैंने आंसर कर दिए हैं यहाँ से ऑनवर्ड्स कोई सवाल कोई मसला कोई परेशानी जी यहाँ से ऑनवर्ड कोई सवाल सर ये अटेम्प्ट मोस्टली बच्चों की डिस्क्वालिफिकेशन अटेम्प्ट थी तो क्या कोई डिस्क्वालीफाई भी हुआ है अभी आईकैप बता सकता है डिस्क्वालिफिकेशन के लिए आईकैप से बेहतर कोई और इदारा बताने के लिए है कोई आईकैप भी बेहतर बता सकता है जी इस सेशन की रिकॉर्डिंग बिल्कुल मिल जाएगी जो वीडियो मैंने प्ले की थी वो वीडियो भी आपको अलग से मिल जाएगी इसके साथ भी मिल जाएगी और अलग से भी मैं ग्रुप में शेयर करवा दूंगा सर पेरेंट्स को किस तरह से तसल्ली दें बड़ा मजे का सवाल सच बोल झूठ नहीं बोल पेरेंट्स के साथ सच बताएं दो पास हुए हैं एक पास हुआ है नहीं पास हुआ उनको बताएं उनको बताएंगे आपकी गलती थी कबूल करें जब तक आप अपनी गलती कबूल नहीं करेंगे जब तक आप ब्लेम गेम शिफ्ट करते रहेंगे तब तक कभी भी आप ट्रैक पर नहीं आ पाते तो ऑलवेज स्पीक द ट्रुथ जो सच है वो बता दें जितना ही कड़वा क्यों ना हो वो आपके पेरेंट्स हैं वो बर्दाश्त कर सकते हैं मगर झूठ बोल के
आपका जमीर कभी भी मुतमिन नहीं रह पाएगा। तो सच बोलें, झूठ नहीं बोलना, बताएं पेरेंट्स को, फेस कर अपनी गलतियां फेस करना सीखें। ट्राई टू फेस योर प्रॉब्लम्स, कोई आगे जाके आपकी गलतियां आपको आपसे छीन के खुद सॉल्व नहीं करेगा। इट इज यू विच हैव टू सॉल्व योर प्रॉब्लम्स, और ये बहुत जरूरी। अगर कोई बाद में इसकी रिकॉर्डिंग देखे तो काइंडली ये पोर्शन आप डाल सकते हैं यूट्यूब के ऊपर या फेसबुक के ऊपर। अच्छा जी, सर से बॉर्डर का पेपर पेंडिंग है, फर्म को साथ ज्वाइन रखना चाहिए या नहीं? पेपर पेंडिंग है, अगर वो आप बैचलर हैं तो बीकॉम के बेस पर आपको आर्टिकल्स मिल गए हैं तो करें, अदरवाइज आप सिर्फ इंटर्नशिप कर रहे हैं तो वो फायदा नहीं है, अपना पेपर खराब नहीं करना। Sir, I failed my audit and MFA. What do you suggest me to do, whether I opt for new session or enroll with ongoing session? I think you should go with a new session. Sir, group A, अभी कोई भी clear नहीं हुआ, group B में जा सकते हैं या कोई group उठा सकते हैं। C law can be the one, मगर कोशिश करें पहले group A पूरा नहीं तो खैर कम से कम तीन paper तो pass करें, उसके बाद jump नहीं करना, पता है छलांगे नहीं मारनी, ये पास नहीं हुआ वो पकड़ ली, वो पास नहीं हुआ ये पकड़ ली, ये काम नहीं कर। आराम आराम से जो फेल हो रहा है दोबारा दे, उसके ऊपर जब तक आप उसको छोड़ के आगे जाएंगे भाई अल्टीमेटली पास भी तो आप ही नहीं करना है ना, वो ऑटोमेटिकली पास तो होने वाला है नहीं, पास करने वाला कौन है? आप। जब तक आप उसको पास नहीं करेंगे तैयार भाई, तो कहानी कैसे चलेगी जी? ऑनवर्ड्स, कोई और सवाल? Hopefully, आपको ये सेशन फायदेमंद लगा होगा, मुझे बताइए कि आप लोग मुतमिन हैं सेशन से। अच्छा, आपको फीडबैक भी आया होगा, जब आप सेशन को क्लोज करेंगे ना यू विल गेट अ फीडबैक, तो काइंडली फीडबैक फॉर्म यूज कीजिए। सर डिस्क्वालिफिकेशन का काफी डर, सर डिस्क्वालिफिकेशन का काफी डर है, तो क्या हमें साथ बीकॉम करना चाहिए या नहीं? डिग्री हमेशा अच्छी होती है, ग्रुप पे सारा ही उठा ले अगर आपकी ताकत है तो, मुझे कोई मसला नहीं है, आप बेशक आर्ट्स के आर्ट पेपर पिक कर लें, तैयारी भी आपने करनी है, आइडियल तीन होना चाहिए, कॉस्ट को छोड़ के बाकी थी। सर ऑडिट में मेजर चेंजेस हैं दो स्टैंडर्ड्स में या फिर माइनर में? शुरू में बताया था सर भाई, और आगे के सवाल का जवाब दिए, पहले भी दिया था, आप दोबारा सुन लें, माइनर चेंजेस हैं, मुझे एक व्हाट्सएप कीजिएगा, मैं आपको लिंक भेज दूंगा, कहानी खत्म हो। इतनो सी चेंज है जिसको उतना बड़ा बनाकर पेश किया जा रहा है, इतनो सी चेंज जी। पता है ये भी ट्रिक होती है खुद को बेचने की, इतना रायता फैला दो पर इतनी सी हो तो हम वो काम नहीं करते, अल्लाह का शुक्र, हमेशा मुश्किल करके नहीं पढ़ाते, आसान करके बनाते, हम तो मेरे डिजी को वैसे भी यकीन रखते हैं जी। सर आर पर टैक्स कॉस्ट सी लॉ साथ में उठा लूं, लेकिन मसला है कि टैक्स सी लॉ कॉस्ट बैक टू बैक, तो भाई ना उठाओ, जिस पे आप खुद भी कॉन्फिडेंट नहीं हो अली भाई, तो फिर क्यों पंगा लेना, पहले आप खुद पे देखें, एनालाइज करें, फिर उठाएं, जिस बाकी हो गए पिक नहीं करें। तैयार भाई थैंक यू सो मच फॉर द कॉम्प्लीमेंट, मुझे बताइए इस सेशन से फायदा मिला है जिस बाकी हो, बच्चों को फायदा मिला है, कुछ दिमाग ठिकाने लगा है, हैव यू फाइंड योर मिस्टेक्स, हैव यू फाइंड योर मिस्टेक्स, समझ आइए कि कहां कहां पे लैक कर रहे हो, समझ आइए कि कैसे कैसे ओवरकम किया जा सकता है। तो हम हाजिर हैं सर, एक भाई कह रहे हैं कि सर आप यूं ही बैठे रहे और हम आपको देख देख के तैयारी करते रहेंगे, भाई मैं हाजिर हूँ, आप तैयारी करने वाले बने, हम बैठ जाएंगे। तो अगर किसी का कोई सवाल मिस हो गया है तो वो दोबारा से पूछ ले, मैंने एक एक सवाल पढ़ के नाम ले के आंसर किया है, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई सवाल पेंडिंग होना चाहिए मेरे एंड से, स्टिल अगर कोई सवाल है तो मुझे बताइए, और अगर आप चाहते हैं कि आपका नाम रीड ना हो तो आप मुझे बता दें जी। हमारे पास एम से बहुत नाम आ रहे हैं इस वक्त, मोहम्मद उजैर, मोहम्मद उमैर, मोहम्मद तैयब मकसूद, मोहम्मद उसामा, मोहम्मद मुल्ला शफीक, मोहम्मद हसन, मोनिसा जवेद, मुमिना उसामा। तो कोई सवाल एम वाले बच्चों का,
एन वाले बच्चों का, एस वाले बच्चों का, टी वाले बच्चों का, जेड वाले बच्चों का। सर आप इतना पैशन कहाँ से आता है? जब मैंने ये टीचिंग ज्वाइन की थी ना, जब आपने जिक्र छेड़ दिया सर, मैंने ये टीचिंग ज्वाइन की थी तो आई वॉज डेट श्योर के ये मिल गई रातों की नींदें उड़ा दी और 3 साल डट के काम किया चीज के ऊपर, अभी भी करता हूँ। कभी कभी तो शायद 2-3 घंटे से ज्यादा की नींद भी नहीं होती है और नेक्स्ट डे क्लास में होता हूँ, बैक टू बैक क्लासेस 8 घंटा। उसके बाद मैनेजमेंट के काम, सी एफ आर का प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल भी हूँ, फिर क्वालिटी असुरेंस डिपार्टमेंट को भी डील करता हूँ, ये रिसेंटली बहुत सारे बच्चे और भी हैं, फिर सी एफ आर को भी देख रहा हूँ, कैफ को भी देख रहा हूँ, पीआरसी को भी पढ़ा रहा हूँ। तो जब तक आप में वो जज्बा नहीं ना आएगा आप कुछ नहीं कर सकते। अपने अंदर एक जज्बा लेकर आए। और एक बात आपको बता दूं, प्रोफेशनल लाइफ में ना आप चाहे किसी भी फील्ड से लेना, एक चीज हमेशा याद रखनी है, रिस्पेक्ट। वो चाहे बड़े हो उनकी करें, वो छोटे हो उनकी करें, रिस्पेक्ट इज द की। जब तक आप दूसरों को रिस्पेक्ट देना नहीं सीखेंगे, यकीन मानिए आप कोई भी डिग्री हासिल कर लें आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। रिस्पेक्ट दे, रिस्पेक्ट की, इज्जत करें, इज्जत लें, ये बहुत जरूरी है। सर ये के साथ कौन सी डिग्री बेस्ट है? बीकॉम, बैचलर्स बीकॉम, बस और कुछ नहीं। अगर वो भी बहुत ही कुछ जरूरी है, अगर आर्टिकल्स में मुश्किल हो रही है, कैफ पास नहीं हो रहा फिर कर ले, अदरवाइज कैफ ओके। सर लगता है आप आज भी नहीं सोए, बिल्कुल ऐसे ही सही पकड़ा आप, बिल्कुल अहमद भाई सही पकड़ गए, मैं बाकी नहीं सोया। सर बीकॉम में 4 साल का हो गया तो भाई अब देखे, एक सवाल आया कि सर डिग्री कौन सी कर ले, मैंने कहा बीकॉम। हम उसे कह रहे सर बीकॉम में 4 साल का हो गया तो भाई फिर ना करे, आपने पूछा मैंने आपको बता दिया। अब मसले उसके हैं मगर आपकी ख्वाहिश पे, आपकी फरमाइश पे मैंने आपको बता, जाते हैं कर ले नहीं तो ना करें। जी सर एडीपी करना चाहिए कि नहीं? डिप्लोमा कर दे तो टाइम बचा सकते हैं। अब आप ना डिफरेंट डायमेंशन में जा रहे हैं, मुझे बताइए रिजल्ट से रिलेटेड कोई सवाल, कोई मसला, कोई परेशानी? जब तक आपका सवाल खत्म नहीं होगा कि सेशन बंद नहीं होगा, आप लोग सारे चले जाएंगे, आखिरी बच्चा भी होगा और मैं होगा, उसका सवाल होगा। सर मैं बीएस फाइनेंस कर रहा हूँ, कैफ सर मैं बीएस फाइनेंस कर रहा हूँ, कैफ ड्रॉप करके दोबारा स्टार्ट करना है, कॉस्ट टैक्स कम्बिनेशन ठीक है? जी ठीक है सर। XYZ पोर्टल पर आप डेडिकेटेड बैच लॉन्च करेंगे? नहीं करेंगे सर, मैंने 60 मार्क्स का पेपर किया था बट 25 आए हैं, क्या करूं? 60 किया था 25 आए, 100 करेंगे 50 हो जाएंगे। भैया आपने जब 40 मार्क्स का पेपर छोड़ दिया है तो इसका मतलब यह है कि आपकी प्रैक्टिस बहुत ही ज्यादा पैथेटिक थी, सॉरी बट मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ पैथेटिक। 60 मार्क्स इन आईकैप एग्जाम कभी भी आपको पास नहीं करवा सकते। अच्छी बात है कि आप 25-30 मार्क्स ले लिए, आप करीब करीब है उसके मुताबिक रिलेटिवली 50 के आसपास फिर रहे, तो दोस्त करना तो पड़ेगा। सर प्रेशर का टर्न किया जा रहा है, 100 करेंगे 50 हो जाएगा, यकीन मानी हो जाएगा। सर डू यू फील एंजॉय टीचिंग? बिल्कुल I feel enjoyment. मुझे मजा आता है आप लोगों के मसले हल करने में, तभी तो मेरे नाम जाके भाई का वर्ड लग जाता है, by default. लोग भाई को भाई बुलाते हैं, मेरे पुराने नए आने वाले बहुत पुराने इवन सीखा के बच्चे जो कि मेरे से भी बड़े मुझे भाई बुलाते हैं, तो भाई तो मेरे भाई है, भाई हाजिर। तो बस आगे बढ़ा सर भाई, कोशिश करें कि लाइफ की तरफ आए, कोशिश करेंगे लाइफ की तरफ। सर 60 जो अटेम्प्ट किया था वो बिल्कुल ठीक हुआ था, गाइड प्लीज।
कोई भी चीज कभी भी 100% एब्सोल्युटली मेरी जान ठीक नहीं होती। कभी भी तैयब भाई, तैयब मकसूद मुस्तफा भाई, 60 का पेपर आपने अटेम्प्ट किया ना, तो कभी भी ये 100% ठीक नहीं हो पाएगा। कुछ ना कुछ गलतियां बाय डिफॉल्ट होती हैं। 60 में से अगर आप 40 भी ले आए ना, इसका मतलब है कि आप आई कैप के पास होने के आसपास हैं। बस 100 पे ले जाए और इसको आगे 50 पे ले जाए, क्योंकि 60 से 40 ये शो कर रहा है कि आप वाकई में सही सही कह रहे हैं, मगर 100% कभी भी 100/100 नंबर नहीं आते आई कैप में, प्रोफेशनल लाइफ में नहीं आते। जी अगर कोई सवाल नहीं है तो आप सेशन लीड कर सकते हैं। अगर बच्चों का सवाल सुनने हैं तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप बैठ सकते हैं, बट मजा उस वक्त आएगा जब आपके अपने अपने सवाल भी होंगे। तो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज लेट मी, कोशिश करेंगे साथ में उसको वाइंड अप कर दें। हमारे पास अभी भी 13 मिनट है, तो 13 मिनट में जो सवाल है लेकर आए। मुझे याद है लास्ट टाइम इस सेशन रात 10 बजे तक गया था एक दुकान वाला। सर मैंने फर्स्ट टर्म में R1 बिलो टैक्स दिया था, रह फिर लास्ट टर्म में कॉस्ट बिलो टैक्स दिए, दोबारा फेल हो गए। अब क्या करो? आपने R1 बिलो टैक्स दिया, फिर आपने R1 की जगह कॉस्ट पे कर दिया, आपने बिलो टैक्स दो दफा दिया। R1 और कॉस्ट में से जो अच्छा लगता है वो दें अलॉन्ग विद बिलो टैक्स, या इन अदर वर्ड्स R1 और कॉस्ट में से जो आपको ज्यादा कंफर्ट दे रहा है, इसमें अच्छे मार्क्स आए हैं वो दें। सर ऑडिट कितने टाइम पीरियड में प्रिपेयर हो सकता है या आप पे डिपेंड करता है? मैं प्री बैच भी कराता हूँ, मैं पोस्ट बैच भी कराता हूँ, मैं उसका एक्सप्रेस बैच भी कराता हूँ 40 डेज वाला, मैं क्रैश भी कराता हूँ 10 डेज वाला, ये आप पे डिपेंड करता है, आपकी तैयारी पे डिपेंड करता है। मेरे से पूछेंगे आई एम हैविंग ऑल द ऑप्शन ओपन, मगर सही बताओ तो प्री फिर पोस्ट फिर एक्सप्रेस फिर कैश। तो कल 32 ऑरेंज ब्लॉक न्यू गार्डन टाउन लाहौर SBI न्यू कैंपस में हमारी मीटिंग है, यानी कि आप बच्चों के साथ वन ऑन वन डिस्कशन है, फुल डे हम लोग लगाएंगे और आपके तमाम सवालों को एड्रेस कर रहे होंगे। खुद भी आइएगा, दोस्तों को भी लाइएगा। सर 3 सब्जेक्ट्स के लिए क्या स्केड्यूल होना चाहिए डेली बेसिस पर? कितना न्यूमेरिकल हो तो 1.5 घंटा, 1.5 से 2 घंटे, और थ्योरी हो तो 45 से 1.25 घंटा पर सब्जेक्ट कंसिस्टेंटली, यानी कि डेली और एक फिक्स स्केड्यूल के मुताबिक अदर देन क्लास टाइम। जनाब आज फेसबुक पे लिख लें 32 औरंगजेब ब्लॉक न्यू गार्डन टाउन लाहौर, 32 औरंगजेब ब्लॉक, कल फुल टाइम आप 8 बजे से लेके कभी भी शाम में आ सकते हैं, हम भी मिलेंगे आपको वहां पे, सारे मिलेंगे आपको वहां पे। ये सेशन मुझे पता है बच्चों का दर्द क्या है, बच्चे क्यों परेशान होते हैं, एंड आई लव टू गाइड दोस पीपल जो कि परेशान। पता है अच्छे को क्लेम कर लेना बहुत अच्छा है, बुरे को सहारा देके चलना, उसको पास करवाना, उसका मजा ही कुछ और। तो आई एम ऑल अवेलेबल, बीइंग अ पब्लिक प्रॉपर्टी आई एम ऑल अवेलेबल। सर टिल नाउ ऑल डे स्टडी करके 2 पेपर्स में से एक पास होते, भाई ये नहीं गलती है ना, ऑल डे नहीं पढ़ते, पूरा पूरा दिन पढ़ेंगे तो बाकी काम कब करेंगे भाई। ऑल डे स्टडी भी गलत है, 24 घंटे में नहीं पढ़ना और 2 घंटे में नहीं पढ़ना, बीच में टाइम निकालें, सेंटर का स्लैब होना चाहिए आपके पास, दे शुड बी अ सेंट्रल स्लैब, शुड बी अ सेंट्रल स्टार। सर सीलो में चेंजेस आई हैं? नहीं है, नथिंग इज चेंज।
सर इंग्लिश कैसे इम्प्रूव करूं, कोई टिप दे दें, मुझे इंग्लिश समझने में मसला होता है और थ्योरी में खुद इंग्लिश नहीं बना पाता। यकीन मानिए अगर ये मसला आ रहा है ना तो फिर क्रैम देना शुरू करते हैं, क्योंकि इस लेवल पे आके अंग्रेजी तो इम्प्रूव हो जाएगी मगर फिर आप या अंग्रेजी इम्प्रूव करने में लग जाएंगे या पेपर को तैयार करने में लग जाएंगे। तो बेहतर ये है कि फिर आप क्रैम के निकालें और साथ साथ अंग्रेजी को बेहतर बनाते रहें। मैं ये नहीं कहूंगा कि आप उसमें बिल्कुल 100% मास्टर हो जाएंगे, बट एक अच्छे लेवल पे पहुंच जाएंगे। और ये प्रैक्टिस की जाती है, प्रैक्टिस करेंगे, कंपेयर करें, लिखें, कंपेयर करें, लिखें, कंपेयर करें, कभी ना कभी आप उस पोजिशन पे आएंगे जब आप सारी चीजों को वन बाय वन आसानी से हैंडल कर सकते। सर पोस्ट बैग प्री बैग से क्या फर्क होगा? सर मैंने एफ आई 240 देखिए, पोस्ट बैग हुआ जो अब स्टार्ट होगा नया डेडिकेटेड, प्री बैग मीना मैली का शुरू हो चुका है। फिर कुछ चीजें ऐसा करते हैं कि प्री को रोल ओवर करते हैं पोस्ट में, यानी जो अभी तक प्री में पढ़ा दिया वो पढ़ा दिया, वही बच्चे पोस्ट वाले बच्चे प्री को ज्वाइन करेंगे और कहानी चलेगी उससे आगे। और जो 1 महीने में लास्ट कवर हुआ है वो एंड में कवर होता है, ये होता है रोल ओवर बैच। जी कोई और सवाल? आई थिंक वी ऑल डन विद क्वेश्चंस। या कोई और सवाल है अभी भी? मैं बारी बारी पूछ लेता हूँ। अब्बास खालिद, अब्दुल्ला उमर, आबिद अली रफी, अहमद रजा, असद अली, अतीक मलिक, अवैस तारिक, आयशा जफर, ईमान मलिक, फरहान यूसुफ, मुबीना उसामा, मोहम्मद अब्दुल्ला शफीक, तैयब मकसूद, उमैर, उजैर, मुकदस शहजादी, मुस्तफ़ा अनस, सैयद अली हैदर, मोहसिन रजा रिजवी, तैयब हुसैन, जैनब मजीद, जैनब रमजान सुल्तानी एंड कंपनी। बहुत नाम है, जियाउर रहमान भी बैठे हैं। जी कोई सवाल नहीं है तो वाइंड अप करें, कुछ सीखा भी है, कुछ हौसला मिला? ठीक है, अगर कोई सवाल है तो मुझे फौरन से सिर्फ यस लिख दें, अगर कोई सवाल है तो फौरन से यस लिख दें, अदरवाइज मैं सेशन को क्लोज करता हूँ। सवाल शुरू हो गया सर, टाइम जाया होने की वजह से क्या मुझे कैट के बाद अकाउंटिंग एंड फाइनेंस की डिग्री की तरफ जाना चाहिए? शौक है तो चले जाए, अदरवाइज मेरा नहीं ख्याल आपके एफ पे परस्यू है। सर 3 दफा आर दिया, 2 दफा टैक्स दिया, बाहर नहीं भेजा करो, कल आए रेलिवेंट टीचर को पकड़े, उनसे पूछे ना सर आर में ये मसले आ रहे हैं, टैक्स ये मसले आ रहे हैं, बताया मैं क्या करूँ। अब मजे की बात है कि मैं 2 सब्जेक्ट का टीचर हूँ तो मैं सब्जेक्ट वाइज तो गाइड नहीं कर पाऊंगा, अलबत्ता ये बता सकता हूँ कि आप अपने रेलेवेंट टीचर से एक दफा मशवरा जरूर करें। जी ठीक हो गया, कुछ अच्छे अलकाबात आ रहे हैं, मोमिना उसामा की तरफ से, नुमान उजैर भाई की तरफ से, आई थिंक दैट्स इट, सेशन को एंड करते हैं। स्टिल भी मसला मसाइल होगा, मुझे पता है आज भी मेरा व्हाट्सएप चौक हुआ, अगर मैं अभी जाके अभी अगर मैं अभी आपको बता बताऊं तो अगर मैं आपको शायद दिखा सकूं, इस वक्त व्हाट्सएप पे 398 ऑन द लीड चैट्स खड़ी है। कितनी खड़ी हुई है? 398, और मुझे नहीं पता मैंने रात किस पहर इनको पूरा कर लिया, मगर करना जरूर है क्योंकि आप लोग जो हैं वो अगर एक भरोसा करते हैं तो हमें वो भरोसा आपका पूरा भी करना चाहिए। ठीक है सर, सेशन को एंड करते हैं, बच्चे रिगार्डिंग सर हमें बातें समझ आ गई हैं और आपकी बातों को हम बहुत मिस करेंगे, नहीं मैं सर यहीं पे हाजिर हूँ, आप कभी मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है जी, मुझे भी प्यास लग रही है, सेशन को एंड करते हैं, होपफुली नेक्स्ट टाइम आपसे मुलाकात होगी तो किसी नए पेपर की ओरिएंटेशन में होगी, रादर देन उनके कोर्स रिजल्ट काउंसिल में होगी। डन, अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहें, खुश रखें, यकीन माने जिंदगी बहुत ही आसान है अगर आप उसको प्लान के साथ लेकर चले। इन दी एंड पेरेंट्स की रिस्पेक्ट कभी भी हाथ से नहीं छोड़नी, रिस्पेक्ट करें और उनसे दुआएं लें, आपका पेपर फूलों की तरह पास होगा।
See you next time. Allah Hafiz.